So friends, on behalf of Shastranagar CP Study Circle, I welcome CA Dr. Rajkumar Dukiaji, who is a ex-Central Council member from Mumbai of our institute, and Jigjit, as well as all the members present and intend to learn whatever Rajkumar Dukiaji is there in his Pitara box. I request Jigjit Singh today to formally introduce Rajkumar ji, and then after introducing, I'll request Rajkumar ji to kindly start his deliberation, sir. Thank you, Satish ji, and once again, welcome Advocate Rajkumar Adukia, sir, in this webinar on behalf of Shastrinagar Study Circle and the member of the Study Circle. So today we have with us Dr. Rajkumar Adukia ji from Mumbai, basically. And sir ka jo profile hai, it's a very huge profile, or I'm not able to read each and every line of his profile because it will take another 1 hour for introduction part. So I will cover the major things only. So Adukia sir, he is basically international legal counsel, motivational speakers, and the growth basically the growth coach, author of 300 plus books. And he was like the CIO, he was the Central Council member in the last term, and he is BCom graduate, FCA, FCS, FCMA, LLB, MBA, MCom, insolvency professional, MBA Management Business Finance, Diploma in International Financial Reporting Standard from UK, and DLL and LW. So I don't know that is what is that diploma basically. So we will help from. We will listen from the Adukia sir. DIPR, diploma in, I think, peer review, diploma in criminology, and obviously the PhD part. Adukia ji, is an advocate and left no stone unturned during his career span, expanding to more than 30 years experience in his profession. And he has been a well-known advocate, exhibiting expertise and providing service in the following areas. So I will just cover the area, then I will hand over the mic to this opportunity to the Rajkumar sir. So one area is corporate advisory and compliance, corporate insolvency and bankruptcy, civil and commercial litigation, alternative dispute resolutions, and then intellectual property right, antitrust and competition, real estate, family law, criminal law, labor and employment law, banking and finance, taxations, charitable organization, forensic services, entertainment, media and broadcasting, and pharmaceutical, food and drug, and international. I will take 1 minute more, sir. Telecommunication, information technology, infrastructure project, insurance law, cooperative sector, and environmental law. So I will not, speak the whole profile of Rajkumar Adukia, sir. So it's a great pleasure, sir, for us. You are the part of this, today webinar as a faculty member, as a speaker, as a mentor. And thank you, sir. Thank you for coming here. Thank you for joining us. So now over to Rajkumar, sir. Once again, on behalf of Shastrinagar Study Circle, a very warm welcome, sir. And before Rajkumar ji take over, so two things I would like to say for Rajkumar ji. One for general. So Jagjit has introduced Rajkumar ji in his starting words, Advocate Rajkumar ji. So I tend to differ whenever. So this is my opinion. Whenever there's a chartered accountant present, he may or may not have so many other degrees which Rajkumar ji has. And secondly, the person whom you are introducing, he, if in case he wants him to be introduced as an advocate, then only I introduce him as an advocate. Otherwise, for us, for the chartered accountant fraternity, I personally would like to welcome and introduce any member of our institute as a chartered accountant. And then you can always say the chartered accountant converted advocate, or now practicing as an advocate, and as he has done PhD, so Dr. CA Rajkumar Adukia ji. I hope you don't mind, and this is my humble opinion, that let us value and let us brand our chartered accountancy. Great, Satish sir. So great, sir. I apologize from my side, sir. No, not a question of having apology. But
I hope Rajkumar ji would agree to me. And secondly, looking to the this profile which Jagjit introduced for Rajkumar ji, he's a multivarious, multifunctional, multi-talented, and above all, coach. So, thank you, sir. Thank you. We feel proud of you being here with us. Thank you very much. And we would like to definitely learn so many things today and unlearn also. So, over to Rajkumarji. Thank you, sir. Good afternoon, and my namaskar to convener Satish Goyal ji and deputy convener Jagjit Singh ji for and all members. You know, 120 members have joined so far, and more will be joining. This study circle concept, you know, I was a chairman of Western Region in 1997, and that time we started about 100 study circles in every small town, because we can, as an adult, we study in a circle, you know, round table. And today I want today's deliberation to be a real deliberation and not a lecture meeting. So every member should put more and more questions. I would request Satish ji and Jagjit ji to brief me. So I need not look at a chat box every now and then. So and my request would be, instead of chat, because chat scrolls so much faster, let them put in Q&A. Okay, in the Q&A. Yeah. In the Q&A, they let them put in Q&A. Yeah. So, see, today's topic is titled, How to Make Money. First of all, money is a good thing. You know, sometime in a professional circle, we say we are professionals. So we are different than business person. So my study is, we are different in a business person, that business person sells a product and we sell a service. We sell an intangible thing and they sell a tangible thing. And now ethics are in both extreme. In business also, we said business should be done ethically. That means nobody should be cheated. Quality products should be given. Whatever is the quality of the product, that should be mentioned. Similar thing applies to us. Now, when I talk on this topic, you know, we from our CA article sheet, and to pass an exam, we need to study Chartered Accountants Act 1949, and we need to study Schedule 1. So Schedule 1 has three clauses, you know, Clause 5, Clause 6, Clause 7. Clause 5 says securing the professional work. Clause 7 talks about soliciting the professional work. And 5, 6, 7. 7 talks about the advertisement of the work. 8 is about a non-communication, which we are very familiar when work has been done. So our mindset, you know, we read so much technical thing because our course is heavily, you know, so much syllabus is there. So our study on self-development and other topics is less. So 110 years back, I posted this book in the study circle WhatsApp group, Science of Getting Rich. Wallace Wattles has written this book in 1910. And he said, anything starts with a thought. Anything in the world, like today's meeting on 6th September is happening second time. First time it happened when Satish ji and myself, we decided a date ki 6th September ko hum meeting karenge. To wo pehli baar hua tha. Aaj hum dusri baar kar rahe hain. हम चार्टर्ड अकाउंटेंट दो बार बने हैं. जो लोग मैरिड है, जो मेंबर्स, उनकी दो बार शादी हुई है. पहली बार जब उन्होंने सोचा हम शादी करेंगे, और जिनकी शादी हुई है और बच्चे हुए हैं, मतलब जिनकी शादी नहीं हुई है उनके बच्चे नहीं होंगे, तो वो भी दो बार हुए हैं. तो हम प्रैक्टिस एरियाज भी दो बार आगे बढ़ाएंगे, हमारे क्लाइंट भी दो बार बनेंगे. पहले बार हमारे माइंड में
और दूसरी बार हकीकत में, तो ये बहुत बड़ा फंडा है कि जब विचार आते हैं उसमें कोई बाउंड्री मत रखो, इट शुड बी लिमिटलेस। मैंने मेरा प्रेजेंटेशन जब शुरू करूंगा, मैंने फोर्ब्स की लिस्ट दी है जो रिचेस्ट पर्सन की लिस्ट बनाता है, और साइंस ऑफ गेटिंग रिच में उसके बाद में एक 20 साल के बाद में एक दूसरे ऑथर ने किताब लिखी है, नेपोलियन हिल ने, थिंक एंड ग्रो रिच, एंड आई वुड स्ट्रॉन्गली रिकमेंड एवरी पार्टिसिपेंट, क्योंकि वो लोग सुन रहे हैं 132 लोग, कि ये दोनों किताब जरूर पढ़िए आप। देर आर मल्टीपल बुक्स, यू नो, पावर ऑफ नाउ, पावर ऑफ हैबिट, ईट दैट फ्रॉग ऑन प्रोकास्टिनेशन, ब्रायन ट्रेसी हैज रिटन अ बुक, और एक दूसरी किताब मैंने भेजी थी 50 पन्ने की, यू स्क्वायर, यानी मैं राजकुमार अडुकिया, दो राजकुमार अडुकिया कैसे बना सकता हूं। मेरे दिन में 24 आवर्स के बदले मैं एक सेशन लेता हूं 96 आवर्स अ डे, इट इज नॉट 24 आवर्स। तो एक विल्फर्ड पेरेटो करके पर्सन हुआ था, उसने रूल निकाला था 80-20। विद्या खन्ना इज आस्किंग प्लीज रिपीट ऑल द बुक्स नेम। व्हाट आई विल डू सतीश जी, I will put all the books in the WhatsApp group. Yeah. So you send it to me, I'll share to you Esquire. And moreover, this recording will also be shared to all through you. You Esquire एक किताब है 50 पन्ने की, think differently. अगर कोई काम नहीं हो रहा है, मेरी practice नहीं बढ़ रही है, तो I should think in a different manner. एक area में मुझे success नहीं मिल रही है, तो उसने कई एग्जाम्पल दिए हैं, अगर मक्खी बाहर नहीं जा रही है तो वो एक ही जगह से बाहर जाना चाह रही है, शी दैट इज, वो दूसरा रास्ता नहीं देख रही है, तो यू स्क्वायर। दूसरी किताब है साइंस ऑफ गेटिंग रिच, और उसमें एक बड़ा फंडामेंटल प्रिंसिपल दिया है, प्रिंसिपल ऑफ इंप्रेशन ऑफ इंक्रीज। जैसे हम किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, अगर हमें अच्छी सर्विस मिलती है, कुछ चीज फ्री में मिलती है, एक्स्ट्रा चटनी, एक्स्ट्रा सांभर, वी टेंड टू गो अगेन, और इन अ होटल वेयर वी गेट अ गुड सर्विस वी विल गो अगेन टू स्टे, और अ रिजोर्ट, सेम थिंग अप्लाइज इन आवर सर्विस। आवर क्लाइंट इनकम टैक्स के लिए आया है, लेकिन हम उसकी सारी चीजें देख के उसको और फाइनेंशियल प्लानिंग बताते हैं, और बताते हैं कि हाउ द, हमारे पास टैक्स ऑडिट के लिए आया, लेकिन हम उसको बोलते हैं कि LLP से तुम प्राइवेट लिमिटेड बनाओ, IPR रजिस्ट्रेशन करो, एक्सपोर्ट करो, तुम्हारी एक्सपोर्ट कोई सेल्स ही नहीं है। सो दैट क्लाइंट विल नेवर लिव अस। सो ये तो इंप्रेशन, फिर मैं बता रहा था विल्फर्ड पेरेटो 80-20, 20% ऑफ आवर एफर्ट गिव्स 80% रिजल्ट। ये बिजनेसमैन के लिए लगता है, प्रोडक्ट के लिए, हमारे लिए प्रोफेशनल के लिए, 20% ऑफ आवर क्लाइंट टेक 20% ऑफ आवर टाइम एंड गिव 80% इनकम। आप कल मंडे है, सब लोग अपने क्लाइंट की लिस्ट बनाओ, एंड सेकंड बकेट 80% ऑफ क्लाइंट टेक 80% ऑफ टाइम, दिन में दो बार फोन करेंगे, एंड गिव 20% ऑफ द इनकम। तो हमें क्या करना चाहिए जगजीत जी, अगर हम 80% में से 25% छोड़ देते हैं तो मेरी इनकम कितनी रिड्यूस होगी? अगर उसमें से कम कर देते सर, तो डेफिनेटली सर वो 65 आ गई सर। नहीं नहीं, इनकम कितनी रिड्यूस होगी? 5%। इनकम तो 5% उसका ओवरऑल देखा गया तो सर। यस सर। हाँ, लेकिन वो रिड्यूस ही नहीं होगी। yes. लेकिन टाइम कितना और मिलेगा? 20% मोर। यस सर। उसमें मैं बाकी से पार्टिसिपेंट्स को भी सवाल पूछूंगा, तो इन Q&A यू कैन पुट योर आंसर। सो दिस इज ऑन। फिर मैंने एक किताब, जैसे ईट दैट फ्रॉग, टाइम मैनेजमेंट का जो किताब है, हाउ टू अवॉइड प्रोकास्टिनेशन, डू द मोस्ट डिफिकल्ट टास्क एज अ फर्स्ट टास्क इन द डे। हम लोग क्या करते हैं कि जो इजी काम होता है उसको फटाफट कर लेते हैं और डिफिकल्ट काम को टालते रहते हैं। तो वी शुड डू
Then when we are in a process of thinking of money, making money, I divide for a professional into three groups. एक मनी मेकिंग में ये एक प्रिंसिपल है, फाइनेंशियल प्लानिंग में भी है. देयर इज अ सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर कोर्स आल्सो वेयर वी डू सिक्स टाइप काइंड्स ऑफ प्लानिंग. दैट मींस इनकम प्लानिंग, इनकम टैक्स प्लानिंग, इन्वेस्टमेंट प्लानिंग, इंश्योरेंस प्लानिंग, रिटायरमेंट प्लानिंग एंड सक्सेशन प्लानिंग. ये छह प्लानिंग होती है. और सतीश जी और जगदीश जी, मैंने अभी क्या किया, हर सर्विस में एक डिटेल्ड पीपीटी बनाना शुरू किया है. ऐसे शायद 15 पीपीटी तैयार हो गए हैं और बाकी भी मैं बना रहा हूं. तो हुएवर मेंबर वांट्स, दे कैन गो थ्रू अ डिटेल्ड पीपीटी. दूसरा, मैं हर मेंबर के साथ में किताब लिखना चाहता हूँ, क्योंकि तो मेरा टारगेट है कि मैं 1 करोड़ किताब लिखूं. वाओ वाओ. तो एवरी मेंबर, वो उसको केवल 10% लिखना है, मैं 90% लिखूंगा. 10% बिकॉज देयर शुड बी अ फायर इन दैट पर्सन टू लर्न. सर, टेक माय नेम फॉर द फर्स्ट टाइम. हाँ, तो आप आज से ही शुरू करो. फर्स्ट फाइंड आउट योर पैशन. जैसे सतीश जी आपने कहा है, तो मैं किस में जानना चाहता हूँ, मतलब लोग मुझे किस एरिया में जानना चाहें, चैरिटेबल ट्रस्ट में, MSME में, आत्मनिर्भर भारत में, सब्सिडी स्कीम में, IPR में, HUF में, तो आई हैव टू डिसाइड. मतलब 4-5 सब्जेक्ट आएंगे, फिर हमें उसको ऑर्डरिंग फर्स्ट पैशनेट सब्जेक्ट. और किताब लिखना इतना सरल है, क्योंकि ये बात निकली है, बिकॉज इन मार्केटिंग, मार्केटिंग भी बहुत ब्यूटीफुल वर्ल्ड है. मार्केटिंग की हम रिसर्च करें गूगल में, इट इज आवर ड्यूटी. समझो, अगर मुझे चैरिटेबल ट्रस्ट लॉज आता है कि सोसाइटी बनानी चाहिए, कि सेक्शन 8 कंपनी बनानी चाहिए, या चैरिटेबल ट्रस्ट बनाना चाहिए, या कुछ स्टेट में नॉन ट्रेडिंग कॉरपोरेशन है, 4 तरह की एंटिटी बन जाती है. अगर मुझे वो चीज आती है, तो ये मेरी ड्यूटी है कि पूरे संसार को मैं बताऊं कि ये मुझे आता है. अगर मैं नहीं बताऊंगा तो मैं अन्याय कर रहा हूं. आई एम डूइंग अ क्राइम, आई एम डूइंग अ डिससर्विस टू द सोसाइटी बाय सोसाइटी नॉट नोइंग व्हाट इज माय स्पेशलाइजेशन. तो अभी बात आती है हाउ दे शुड नो द स्पेशलाइजेशन. तो एक तो मैं बोलूं कि आई एम एक्सपर्ट इन चैरिटेबल ट्रस्ट, दैट इज नॉट अलाउड एंड शुड नॉट बी डन. उससे कोई मानेगा भी नहीं. तो व्हाट आई कैन डू, आई कैन हैव अ ब्लॉग, आई कैन हैव माय यूट्यूब चैनल, आई कैन हैव अ लिंक्डइन, जितने भी चैरिटेबल ग्रुप्स हैं उनका मैं, फेसबुक ग्रुप्स, आई कैन गो टू वेरियस स्टेट ट्रेड एसोसिएशंस एंड गिव अ टॉक ऑन दिस. I can go to other forums. इतने social forums हैं, Rotary, Toastmaster Club, these, that, Jain community clubs are there. I can go there. I can write a book on this. I can write articles in different magazines. I can write periodicals in newspapers, in business magazines. That is the best way. I can go. दूसरा, एक मैं जो कर रहा हूं और मैं चाहता हूं कि जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, फाइंड आउट द फ्यूचर सेमिनार्स, उनके ऑर्गेनाइजर्स को लिखो, इफ यू विश आई कैन बी अ रिसोर्स पर्सन ऑन दिस सब्जेक्ट. एंड फ्रेंड्स, बिलीव मी, वो लोग दामाद के जैसा बुलाते हैं. आई हैव ट्रेवल टू US, UK, दुबई, दे विल गिव फर्स्ट क्लास एयरफेयर. तो जब कोविड खत्म हो जाएगा तब हम वापस एंड पुट यू इन 7-star होटल. सो दैट इज द वे टू लर्न. दूसरा, मैंने जो सब्जेक्ट मुझे 0 आता है ना, उसको भी मैंने बोलने के लिए एक्सेप्ट किया है. बिकॉज वेन यू स्पीक, इट इज एन ओपन एग्जाम, यू कांट फेल. आज समझो अभी 144 पार्टिसिपेंट्स है. इफ आई मेक सम एरर, टू एर इज ह्यूमन, बट इफ आई एम अनप्रिपेयर्ड, पूरे 4 लाख मेंबर को पता चलेगा. वेन वी गिव रिटर्न एग्जाम, खाली एग्जामिनर को पता चलता है कि ये स्टूडेंट इज नॉट प्रिपेयर्ड.
So the members would come forward to address study circles, branches. You can start with smaller study circles, smaller branches, or pura database available hai. Basically, it's a hitch in member. It's not that we cannot speak. It's not that member do not have content. Members do have contents. Members do know how to speak, but yet they do not come out because we do not have exposure of coming to the dais and speak from there. We can otherwise give lecture to unorganized audience. Maybe 100, 200 audience is there, and we can always speak on any subject. However, when it comes to coming to the dais and addressing the august audience in an organized way, then we feel that we are lacking behind. I don't know what is the reason. It reminded me that initially. Satish ji, हम discuss नहीं करेंगे. मैं उसपे आऊँगा मेरे presentation में. Please. मैं सॉरी आपको कट डाउन कर रहा हूँ, माफी चाहता हूँ. नो सर, नो सर, इट्स ओके. लेकिन लैंडमार्क फोरम करके एक कुछ मेंबर्स ने किया भी होगा. मैंने भी किया हुआ है. तो लैंडमार्क फोरम में क्या कहते हैं कि हमें दूसरे के बारे में प्रिजम से नहीं करना है. जैसे हम बोल रहे हैं ना मेंबर नहीं आते, नहीं वो हम बोलेंगे ही नहीं. ओके. मतलब एवरीबॉडी विल, हमें जब उनको बाहर लाना है तो हम ऐसा नहीं बोलेंगे कि वो नहीं आते. सब आते हैं. जो काम मैंने आज तक नहीं किया है वो आज कर सकता हूँ. जैसे अभी मैं अपने आप को 6 ईयर ओल्ड बोलता हूँ. I am 61. मैं आई कम फ्रॉम अ वेरी वेरी पुअर फैमिली. मतलब जब मैं सीए बना, देयर वाज नो होम, नो ऑफिस. तो पिछले 2 सालों में आई हैव लर्न्ड एवरीथिंग. व्हाट आई लर्न्ड, क्रिकेट, आई लर्न्ड लॉन टेनिस, आई लर्न्ड फुटबॉल, आई लर्न्ड किक बॉक्सिंग. तो वो है आपके लिए, कोई एज इज नो बार. द अदर थिंग्स, द लैंग्वेज, एवरीथिंग इज नो बार. नॉट नोइंग द सब्जेक्ट इज ऑल्सो नॉट अ बार. ओके. तो लेकिन ये जरूरी है. अगर मेरे पास जो क्लाइंट्स आते हैं वो क्लाइंट मेरा राइटअप देख के आते हैं या कुछ सोशल मीडिया पे कुछ पढ़ा है, तो लाइक फोरेंसिक के क्लाइंट है, यूएस से भी आए हैं, गल्फ कंट्रीज से भी आए हैं, तो दे सी द राइटअप एंड देन दे सी द कंटेंट. इट इज वन काइंड ऑफ एविडेंस. जैसे हम ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन की बात करते हैं, ऑडिट एविडेंस की बात करते हैं. तो नाउ आई कम, सी आई डिवाइड 3 major areas ऑफ वर्किंग, अर्निंग एंड वर्किंग. फर्स्ट इज ट्रेनिंग, एंड ट्रेनिंग ऑल्सो आई डिवाइड इन टू 2 parts. सेल्फ डेवलपमेंट, जैसे इंश्योरेंस इंडस्ट्री में हम ट्रेनिंग दे सकते हैं इंश्योरेंस एजेंट को, हाउ टू मार्केट फॉर इंश्योरेंस पॉलिसीज, म्यूचुअल फंड में हाउ टू मार्केट फॉर द म्यूचुअल फंड. And large team, there can be a training in the KPO. There can be a training how to communicate with the customers. In the airline industry, the business etiquette. तो एक तो हुआ self development. और कोई भी चीज चुटकियों में सीखी जा सकती है. I mean it. मतलब it is not just an example. And I would like every member who want to progress in a particular field, I want to be a partner. I want to be a mentor. और मेरा हिस्सा वो मेंबर तय करेगा कि 1% देना है कि आधा परसेंट देना है. कुछ तो होना चाहिए, तभी तो मैं पार्टनर बनूंगा. बट दैट शेयर विल बी डिसाइडेड बाई दैट मेंबर. सो फर्स्ट इज अ ट्रेनिंग इन सेल्फ डेवलपमेंट. सेकेंड इज अ ट्रेनिंग इन प्रोफेशनल सब्जेक्ट. जैसे हम बैंक में, वी कैन गिव अ ट्रेनिंग ऑन IBC. We can give a training on risk management. We can give a training on credit management. We can give a training on loan documentations. Similarly, in insurance industry, we can. So, professional training. And similarly, in trade bodies, we can give a training on a particular law, say, what are the advantages of arbitration, why you should go to ADR rather than going to the court, how you should draft your business contracts, what care should be taken, like this. So one bucket is
training bucket, which is the best bucket to get the client. The second bucket is the core professional practice. मैंने मेरे PPT में 40 एरिया और खाली उनके नंबरिंग के लिए नहीं लिखी है, 40 को मैं जितना प्रून कर सकता था उतना प्रून करने की कोशिश की है. मतलब मुझे नंबर नहीं बताने, बट दीज आर मेजर बकेट्स जहां हम प्रैक्टिस कर सकते हैं. तो प्रैक्टिस के स्कोप का हमें ये दायरे से बाहर आना पड़ेगा. CA का मतलब है हमें अकाउंट करना है, टैक्स ऑडिट करना है और GST ऑडिट करना है और IFRS, INDS, वो तीन चीजें अगर हम साइड में रख देना तो पूरा वर्ल्ड हमारे लिए है. अभी जैसे कोविड में अगर लोगों की नौकरी गई है तो हम उनको बता सकते हैं हाउ दे कैन बिकम एंटरप्रेन्योर. उसमें कोई नॉलेज की जरूरत नहीं है. कोई भी काम जो बिना पैसे के भी एंटरप्रेन्योर कैसे बनो, मतलब जो आप सर्विसेज वो दे सकता है, नेटवर्किंग कर सकता है, मैन पावर सप्लाई कर सकता है. तो एक तो ये, दूसरा जिन लोगों का व्यापार कम हुआ है हाउ दे कैन इंक्रीज देयर सेल्स. हाउ, कई लोगों का जैसे डाइवर्जन की जरूरत है, जैसे समझो रेस्टोरेंट है, होटल इंडस्ट्री है, ट्रेवल इंडस्ट्री है. जिस इंडस्ट्री में सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो सकती है वो बिजनेस एक तरह से बंद जैसा हो गया है और उन लोगों को डाइवर्जन करना पड़ेगा क्योंकि भविष्य में भी वो पीक में आने में 1 साल, 2 साल, 3 साल लग सकते हैं. तो एक तो ये, यानी हर चीज, जैसे आज कोई भी शहर में पानी भी बिकता है, मिट्टी भी बिकती है, एनीथिंग हैज अ वैल्यू. थर्ड इज अ हॉबी. मैंने कितने मेडिकल डॉक्टर देखे हैं जो केवल ट्रेनिंग में, तो अगर मुझे कोई चीज आती है और नहीं आती है तो मैं सीख सकता हूँ, से योगा, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी. हम इसको माइंड में से ये सोच लेंगे, अरे CA और ये वी कैन डू परहैप्स बेटर. मैं 1983 का चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ और मैंने देखा था जब शुरू की मेरी प्रैक्टिस थी 85-87, देयर आर चार्टर्ड अकाउंटेंट अरविंद हिरलेकर मुंबई में है, ही इज एन इंश्योरेंस एजेंट. और उस समय 30 साल पहले भी वो मर्सिडीज में उसके पास थी, वो फ्लाइट में, समझो दिल्ली के क्लाइंट है, कलकत्ता के क्लाइंट है. अगर आपका स्पेशलाइजेशन, सुपर स्पेशलाइजेशन इतना हो जाए कि आपको प्रोडक्ट की जानकारी है, सो मैं मेरा PPT रन करता हूं थोड़ा और मैं चाहता हूं सतीश जी और जगजीत जी की मैं लोग Q&A में सवाल पूछे. मैं इस एरिया में प्रैक्टिस करना चाह रहा हूँ, इसमें नहीं हो रही है, या मैं नया प्रैक्टिशनर हूँ, मेरी प्रैक्टिस ही नहीं बढ़ रही है, या मैं नौकरी मिल रहा है तो नौकरी नहीं मिल रही है, तो आई विल आंसर ऑन दोज एरियाज. एक क्वेश्चन आ चुका है सर विद्या खन्ना जी का, हाउ टू स्टार्ट स्पीकिंग. वी डू नॉट नो हाउ टू एक्सप्लेन एंड डोंट नो वेदर द अदर पर्सन विल अंडरस्टैंड और नॉट. कॉन्फिडेंस नहीं आता, हेजिटेट करते हैं. दिस मच विद्या खन्ना इज रिटर्न. मैंने मेरे PPT में एक स्लाइड बनाई है सेल्फ टॉक और एक अफर्मेशन होता है. विद्या जी थैंक यू फॉर योर क्वेश्चंस. और मैं हर लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि जितने मूर्ख क्वेश्चन होंगे, मतलब मूर्ख वर्ड मुझे यूज नहीं करना चाहिए, जितने सिंपल, मतलब जो मन में आ रहा है ना उतना ज्यादा वो बात डिस्कस होगी. तो एक तो मैं उठते ही क्या बोलता हूँ, आई एम द बेस्ट. मेरा गोल क्या है, मैं जब मरूं तो बोले राजकुमार अडुकिया वॉज द बेस्ट सोशल कॉन्ट्रीब्यूटर. मेरा मनी गोल नहीं है, मतलब मैंने अच्छा खासा पैसा कमाया है, लेकिन वो एक तो ऐसा होता है ना मुकेश अंबानी की, भाई फोर्ब्स की लिस्ट 1 में आना है, 1 नंबर पे उसको पहुंचना है. एक होता है कि आपको प्रोफेशनल लेवल पे कुछ करना है. विद्या जी, एक तो सुबह उठते ही आई एम वेरी इंटेलिजेंट, आई एम द बेस्ट स्पीकर. जैसे मैं सेंट्रल काउंसिल मेंबर रहा हूँ और मैं वापस लड़ूंगा, मैं 18 साल रहा हूँ. जब वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव होता था तो मेरी एक्सेप्टेंस, वाइस प्रेसिडेंट बनने के बाद में एक एक्सेप्टेंस स्पीच होती है कि मुझे आप लोगों ने चुना और मैं धन्यवाद, वो मेरी तैयार होती थी. और जैसे CA बनने के पहले मैं स्टूडेंट्स को बोलता हूँ
कि आप ऐसा सोचो, देयर इज अ बुक बाय जोसेफ सिल्वा ऑन सिल्वा माइंड कंट्रोल मेथड्स एंड देयर इज अ ट्रेनिंग प्रोग्राम आल्सो ऑन दिस सिल्वा माइंड कंट्रोल मेथड. यानी जो आप बनना चाहते हो वो आप सोचो बन गए हो. हमने अभी रिसेंट एक मूवी आई है गुंजन, गुंजन क्या नाम है, पूरा नाम मुझे याद नहीं है. Anybody, if any member knows the name, can write in. नहीं नहीं गुंजन जो अभी एयरफोर्स में जो लड़की गुंजन सक्सेना. गुंजन सक्सेना, हाँ गुंजन सक्सेना. तो वो लड़की, पहली लड़की को बताते हैं कि कारगिल में सबसे ज्यादा और सबसे खतरनाक काम करने कोई भी व्यक्ति जो आगे बढ़ा है तो पहले तो हमें डर, हमें डर काम करने से रोकता है कि हमें लॉस हो जाएगा, हम सक्सीड नहीं होंगे, सुनने वाले क्या बोलेंगे. एक ऐड आती है ना, डर सभी को लगता है, डर के आगे जीत है. डर के आगे जीत है. मैं सर, जैसे हमने शोले मूवी देखी थी इतनी पुरानी, डर गया सो मर गया. यस यस जगजीत सर, मैं हमेशा ये कहता हूँ डर के आगे जगजीत है. थैंक यू. तो नेपोलियन हिल की जो मैं किताब बता रहा था थिंक एंड ग्रो रिच, इसने 6 डर बताए. मैं हर चीज का एक्रोनिम बनाता हूं. तो आईपीएल डॉग, फियर ऑफ इलनेस कि बीमार हो जाऊंगा, फियर ऑफ पॉवर्टी, एल इज फियर ऑफ लॉस ऑफ लव, आईपीएल. डॉग इज फियर ऑफ डेथ, फियर ऑफ ओल्ड एज एंड फियर ऑफ क्रिटिसिज्म. उसके बाद में 6 डर के आगे ने उसने बुलाया कि जो डर का दादा है, बाप है, दैट इज ससेप्टेबिलिटी टू नेगेटिविटी. यानी कोई मेरा ये बोले राजकुमार तू ये नहीं कर सकता है, तो दैट पर्सन शुड नॉट बी इन माई फोन लिस्ट. लेकिन मेरा स्पाउस और चिल्ड्रेन को मैं नहीं निकाल सकता हूँ या डिस्टेंट रिलेटिव, तो उनको मैं समझाऊंगा कि दिस इज माई गोल. तो कमिंग बैक टू विद्याजी's क्वेश्चन, आपको जहां बोलना है, अभी तो सब डिजिटल है, आप एक्सेप्ट कीजिए कि आपको ये स्पीच देनी है एंड आई विल बी अ को स्पीकर एंड वी बोथ विल मेक अ प्रेजेंटेशन. सो मैंने जब शुरुआत में की थी तो एक्सपर्ट को हम चेयरमैन बनाते थे. स्टडी सर्कल में क्या था, किसी मेंबर को ही हम ग्रुप लीडर बनाते थे. जब मैं CA 83 में बना तो शुरू में तो काम नहीं होता है, तो हमारे यहाँ बॉम्बे चार्टर्ड अकाउंटेंट सोसाइटी है, मैं उसमें जाके बोला कि यार यंग मेंबर्स के लिए कुछ भी काम नहीं होता है, सीनियर कुछ नहीं करते हैं. तो उन्होंने बोला ठीक है राजकुमार एक स्टडी सर्कल लीड करो. तो मैंने लीड किया था टैक्सेशन ऑफ सैलरीज एंड परक्विजिट्स. तो 15 दिन मैं उसको पढ़ा था. एक एनसाइक्लोपीडिया आई हैड गैदर्ड ऑन टैक्सेशन ऑफ सैलरीज एंड परक्विजिट्स. तो कोई भी काम उसी तरह से प्रैक्टिस. विद्या जी ने तो पब्लिक स्पीकिंग के बारे में ये सवाल किया है, बट द सेम क्वेश्चन कैन बी अप्लाइड टू अ प्रैक्टिस एरिया. से आई वांट टू प्रैक्टिस इन अ पर्टिकुलर फील्ड, से फोरेंसिक ऑडिट और से लेबर एरियाज और आईपीआर एरियाज. आई हैव टू, तीन वर्ड का मैं इस्तेमाल करता हूं. पहला थॉट, सेकेंड 100% बिलीफ. यानी बिलीफ अगर 99.9% होगा तो हमारी एफर्ट 0.01% कम होगी. बिलीफ ऐसा होना चाहिए अंधे के जैसा, उसको बोले कि ये देखो रेड है, ये ब्लैक कलर है, तो वो बोलेगा हाँ ये ब्लैक है, रेड नहीं बोलेगा. और थर्ड जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक्शन. थॉट, बिलीफ एंड एक्शन, TBA, ट्रायल बैलेंस एनालिसिस. तो कोई भी काम होना ही होना है. नेपोलियन हिल ने 13 प्रिंसिपल्स बताए हैं सक्सेस के, मैंने भी उसका भी एक्रोनिम बनाया है. डी फाकी, PDP, MEM, BS. और मैं आप सबसे क्षमा चाहता हूं पहले, क्योंकि मैंने उसका एक्रोनिम ऐसा याद किया, दिल्ली वाले फेकू होते हैं. मैं दिल्ली में बहुत ज्यादा रहा हूं, दिल्ली वाले जरा भी फेकू नहीं होते. लेकिन वो एक्रोनिम डी फाकी, फेकू के बदले फाकी,
पीडीपी एमईएम बीएस, तो डी का मतलब आई शुड दे शुड बी अ बर्निंग डिजायर। जैसे जितने भी लोग सक्सेस हुए हैं, मैं संसार को ये बता दूंगा, ये घर वालों को बता दूंगा, देखो पैसा क्या होता है, और वो बड़े से बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट बनाए, घर छोड़ के लोग जाते हैं, कलाकार बनते हैं। तो बर्निंग डिजायर, ब्रायन ट्रेसी की बहुत ही सुंदर किताब है गोल। बिना गोल के अगर मेरी कोई गोल ही नहीं है, समझो मुझे दिल्ली जाना है तो ये गोल हुई, अगर गोल नहीं है तो मैं कलकत्ता चला जाऊंगा, मद्रास चला जाऊंगा। एक मिनट, धन्यवाद। राजकुमार जी ने एक लैंडमार्क फोरम का जिक्र किया, आई हैपन टू कंप्लीट दैट कोर्स। उसमें कहते थे 100% इंटेग्रिटी, सो 99% इंटेग्रिटी इज जीरो इंटेग्रिटी, सो इंटेग्रिटी हैज टू बी 100%, इवन 1% लैकिंग ऑफ इंटेग्रिटी इज जीरो इंटेग्रिटी, सो 99% इंटेग्रिटी इज जीरो इंटेग्रिटी। राजकुमार जी, यस, तो डी। दूसरा है फेथ 100, तीसरा है ऑटो सजेशन। वंस आई मेक अ डिजायर, ना अभी जैसे मैं स्पीच देता हूं तो फिर अपने आप ख्याल आते हैं कि इसमें क्या डालना चाहिए, कैसे रिसर्च करना चाहिए, अवर माइंड गिव्स ऑटोमेटिक सजेशन। चौथा है स्पेशलाइज नॉलेज, आई हैव टू गेदर मोर एंड मोर नॉलेज। इसी विषय पे मैंने कल भाषण दिया था, लेकिन कल और आज के बीच में मैंने काफी उसमें बदलाव किया है, और जब देते हो तब पता चलता है और इसमें क्या होना चाहिए। फिर पांचवी चीज है इमेजिनेशन, भगवान ने हमें एक मेंटल इमेजिनेशन दिया है, तो हम इमेजिनेशन करते हैं। देन छठा है पीडीपी, ऑर्गेनाइज्ड प्लानिंग, वेल प्लान्ड इज हाफ डन। हम लोग इतना काम करते रहते हैं कि देर इज नो बिजनेस प्लान, हमारा प्रोफेशनल प्लान तो होता ही नहीं है कि आज मेरी इनकम 12 लाख की है तो एक साल के बाद में 24 लाख होनी चाहिए, क्योंकि फैमिली की ज्यादा डिमांड है, मुझे ज्यादा कंफर्टेबल लाइफ चाहिए। तो ऑर्गेनाइज प्लानिंग, देन डी इज डिसीजन। डिसीजन के बारे में उसने ऐसा कहा है कि टेक डिसीजन वेरी फास्ट, जैसे जो आश्लग मित्तल वाले मित्तल हैं वो बोलते हैं कि रेस्टोरेंट में बैठे बैठे वो कॉन्ट्रैक्ट बना देते थे, टिश्यू पेपर पे उनका बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट होता था। एंड देन नेक्स्ट इज परसिस्टेंस, वो बोलते ना सक्सेस इज वन मोर अटेम्प्ट। तो अभी मैं 6 टर्म काउंसिल मेंबर रहा हूं, तो आई वॉन्ट टू टेक वन मोर अटेम्प्ट, 7वां टर्म लगाएंगे, तो परसिस्टेंस। देन मास्टरमाइंड, एक और एक 11 होते हैं, जैसे एक मूवी थी टाइगर जिंदा है, उसमें सलमान खान और कैटरीना करी, वो दोनों अलग अलग कंट्री के लोग होते हैं, इंडिया और पाकिस्तान के, लेकिन दोनों मिलके जो तीसरे कंट्री के लोग हैं उससे वो जीतते हैं। तो 1+1=11, जैसे स्टडी सर्कल है तो सतीश जी और जगजीत जी साथ में हैं तो ज्यादा काम होता है। देन एंथुजियाज्म, देन सबकॉन्शियस माइंड, आवर सबकॉन्शियस माइंड इज 1 crore time more powerful than conscious mind. अभी हम जो बात कर रहे हैं conscious mind पे, subconscious mind के पास कोई argument नहीं है, कोई logic नहीं है। उसको बोलेंगे राजकुमार तुम्हारे पास 1000 crore है, तो वो बिलीव करने लगता है कि मेरे पास 1000 crore है, और फिर उसके पास 1000 crore हो जाते हैं। And then 12th is brain. And 13th is a 6th sense. एक होता है ना intuition, वो अपने आप आने लगता है, और मैंने इसको आजमाया है। सतीश जी और जगजीत जी, कुछ सवाल रेज हुए, हैंड रेज हुए हैं, अगर अतुल चौहान जी ने पूछा है, I'm the proprietor and practice in small town. How to increase my practice where scope is very low? अतुल जी, पहले तो मेरा एक स्लाइड है सेल्फ टॉक। जब अपने आप से बात करते हो ना, आप ये मत कहो कि आप स्मॉल टाउन से हो,
लॉकडाउन का सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ है, उसने सारे टाउन्स को ये रियलाइज कर दिया है कि कोई भी टाउन स्मॉल नहीं है और कहीं फिजिकल जाने की जरूरत नहीं है। यही मीटिंग अगर मुझे शास्त्री नगर स्टडी सर्कल में फिजिकल करनी पड़ती तो बंबई से दिल्ली आना पड़ता, कम से कम 2 दिन लगते, 20,000 रुपये खर्च हो जाते। आज वो मैं केवल 4 बजे तक दूसरा काम कर रहा था, 4 बजे ज्वाइन किया, 6 बजे मैं वापस फ्री हो गया। तो आप ये दिमाग से निकाल दो कि आप स्मॉल टाउन से हो, पहली बात ये। दूसरी बात, आप सोचो कि पूरा वर्ल्ड मेरा मार्केट है, पूरे वर्ल्ड में मैं प्रैक्टिस दे सकता हूं और आज से आप मुझे पार्टनर बनाओ। मैंने शुरू में कहा था आप उस समय होंगे, तो आप अपने 5-6 एरिया डिसाइड करो कि जिसमें आप काम करना चाहते हो। जैसे स्मॉल टाउन का ही अगर आप तुरंत लो तो आत्मनिर्भर भारत, और मैं एक दूसरा वेबसाइट मैंने स्लाइड में डाला standupmitra.in, तो गवर्नमेंट की इतनी स्कीम है, एग्रीकल्चर की स्कीम है, क्रॉप स्कीम है, इंश्योरेंस स्कीम है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन स्कीम है। आप एंटरप्रेन्योर कोच बन सकते हो कि उस गांव का या उस छोटे शहर का हर व्यक्ति किस तरह से एंटरप्रेन्योर बन सकता है, उस शहर में क्या चीजें पैदा होती है, क्या क्रॉप होती है, उसका मार्केट कैसा किया जा सकता है, उसकी बेस्ट प्राइस कैसे ऑब्टेन की जा सकती है, वहां से एक्सपोर्ट क्या किया जा सकता है। वर्ल्ड, देयर इज नो बाउंड्री फॉर अर्निंग। और मैं ये सब भाषण इसीलिए दे रहा हूं कि मुझे ज्यादा से ज्यादा पार्टनर्स मिले। और सतीश जी कोई सवाल? एक क्वेश्चन है, हाउ वी कैन बिल्ड इंटरेस्ट इन एनी फील्ड फुल कोर्स नेम। तो आई एम रीडिंग फ्रॉम चैट बॉक्स, बट आई वुड रादर इंटरेस्टेड इन रीडिंग फ्रॉम Q&A, सो आई एम नॉट गोइंग टू रीड फ्रॉम चैट बॉक्स नाउ, प्लीज राइट इट इन Q&A ओनली। सो आई एम क्लोजिंग द चैट बॉक्स एज ऑफ नाउ। हाँ, यू डिसेबल द चैट बॉक्स। यस, नॉट डिसेबलिंग, बट आई एम नॉट गोइंग टू ओपन एंड रीड इट। नहीं नहीं, डिसेबल कर दो ना, बेटर है ना। न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। नो आइडिया हाउ टू डिसेबल एज ऑफ नाउ। नहीं नहीं, उसको टिक, जो टिक है ना, ये जैसे जो सिक्योरिटी पैनल है उसमें चैट पे टिक लगा होगा, उस टिक को निकाल दो। अच्छा, लेट मी ट्राई। Meanwhile, I'll request all the members not to put in chat box. All the questions should be in Q&A only. Satish ji, मैं सवाल ही भूल गया, क्या सवाल था? सवाल था, How we can build interest in anything. Interest in anything. See, tell me the full course name. Full course name. Which, what is to be done? नहीं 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 नहीं, देखो कोर्सेज तो हजार कोर्सेज मिलेंगे। हाँ, लैंडमार्क फोरम, लेकिन इंटरेस्ट तो क्या होता है, खुद को क्रिएट करना पड़ता है। अभी जैसे मुझे विश्व के सारे सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है। अभी लॉकडाउन में मैंने पूरे पुराण पढ़ लिए, महापुराण, भगवत गीता, रामायण, तो संस्कृत लर्निंग, जर्मन लैंग्वेज सीखी, फ्रेंच लैंग्वेज सीखी, तो इंटरेस्ट तो खुद को ही जगाना पड़ता है। मैं मेरे प्रेजेंटेशन में मैंने भगवत गीता में 18 अध्याय है, 6ठे अध्याय का 5वां वर्ष लिखा है जो बहुत ही रेलेवेंट है। वो बोला व्यक्ति उसके सेल्फ एस्टीम खुद ही ऊपर लेके आता है और वो गिराता है तो खुद ही गिराता है। तो व्यक्ति खुद का मित्र है और खुद का दुश्मन है। तो अगर आपको इंटरेस्ट जगाना है तो आपको और आपको और आपको ही जगाना है, दूसरा व्यक्ति नहीं जगा सकता है। और वो कब जगेगा, मतलब आप बोलोगे कि मेरा जीवन में लक्ष्य क्या है, मेरी गोल क्या है, मैं क्यों इस प्लानेट पे आया हूं। एक तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि द फैमिली शुड लिव वेरी वेल, Children should study well, I should live in luxury.
what I will do, I'll go to my presentation, Satyaji and Jagjitji. So, तो मैं general talk कर रहा हूँ, वो थोड़ी सी कम हो जाएगी. Yes. दो तीन क्वेश्चन है, इतने meanwhile अगर आप कहें तो मैं पूछ लेता हूँ. हाँ पूछिए ना, पूछ please. How can दो क्वेश्चन इकट्ठा पूछ रहा हूँ. General question है, how can I increase my practice? I'm in new in practice. That is one. उसको बोलो एक कोई भी एक एरिया डालो ना, तो मैं उसका रेलेवेंट एग्जांपल दूंगा. कोई भी एक एरिया. राइट. एक और क्वेश्चन आया मनीषन से, आई रन माय सेल्फ प्रैक्टिस, अप्लाइड कॉन्करेंट ऑडिट एंड सीएजी ऑडिट बट डिड नॉट गेट इट, हाउ टू अप्रोच इट, इज नॉट मोर अपॉर्चुनिटीज फॉर प्रोप्राइटरशिप फर्म. तो ये दोनों रेलेवेंट क्वेश्चन से इकट्ठे मैंने पूछे. एंड देखो कॉन्करेंट ऑडिट और सीएजी ऑडिट, मैं कई बार अपने आप को कहता हूँ, मैंने भी शुरू में कंकरेंट ऑडिट किए, सीएजी ऑडिट प्रोप्राइटर को मिलते ही नहीं है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स अभी जैसे 300 के लगभग है और ये कम होती जा रही है. हमारे मेंबरशिप जो प्रैक्टिस में है समझो 2 लाख होंगे, तो आप रेशियो निकाल लो. दूसरा कंकरेंट ऑडिट भी जैसे अभी हमने देखा नेशनलाइज बैंक मर्ज होती जा रही है, मोर एंड मोर टेक्नोलॉजी इज यूज इन द बैंकिंग सेक्टर इन ईच बिजनेस, सो द नंबर ऑफ कंकरेंट ऑडिट्स आर ऑल्सो गेटिंग रिड्यूस एंड बैंक इज गिविंग कंकरेंट ऑडिट वेयर नंबर ऑफ पार्टनर्स आर मोर. और हर काम में एक परिचय का तो अभी समझो स्टडी सर्कल में सतीश जी और जगजीत जी सबको बुलाते होंगे, लेकिन मुझे स्पीकर बनना था तो मैंने उनसे दोस्ती भी बनाई और फिर अपनी मेरिट भी सामने रखी. नहीं मैं हकीकत बता रहा हूँ, हकीकत नहीं. इट्स ट्रू दैट राजकुमार जी हिमसेल्फ कॉल्ड मी एंड वांटेड टू बिकम स्पीकर, बट फॉर मी यस बिकॉज़ आई एम फ्रॉम दिल्ली एंड ही इज इन मुंबई, सो व्हेन ही कॉल्ड मी आई केम टू नो अबाउट राजकुमार जी फॉर द फर्स्ट टाइम. आई नेवर न्यू राजकुमार जी बिफोर लॉकडाउन, बिफोर दिस वेबिनार, एंड दैट इज हाउ हिज ओनली इनिशिएटिव because of which we met, and so I'm meeting him for, over this webinar for the first time. Meet isse pehle hum sirf baat hi kari hai phone pe ya chat kiye WhatsApp pe. So thanks to Rajkumar ji, and also blessings in disguise of this COVID-19. Nahi, main ek live example dena cha raha hu. Maine mere slide mein presentation mein ek slide dikhi hai, jo dikhta hai wo bikta hai. Yes. जैसे मैंने कहा कि हम सेमिनार्स में हमें लिखना चाहिए कि आई कैन बी अ रिसोर्स पर्सन, आई हैव टू बी विजिबल नो. सो सेम थिंग अप्लाइज इन गेटिंग कंकरेंट ऑडिट, स्टॉक ऑडिट, बिकमिंग इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल और एनी वर्क. उसमें कोई गलत नहीं है, कोई अनएथिकल नहीं है, कोई वॉयलेशन ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट नहीं है. और ये इस बात से मुझे याद आया, मैं सारी जगह सारे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में 300 सारी इंश्योरेंस कंपनी, सारे जितने बड़े बड़े लिस्टेड 6000 कंपनीज है, आई कैन राइट अ लेटर दैट प्लीज कीप माय नेम फॉर इंटरनल ऑडिट, रिस्क ऑडिट, अदर सर्टिफिकेशंस, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, आर्बिट्रेशन, एंड देयर इज नो वायलेशन ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट. आई कैन सेंड 10,000 लेटर्स. कीपिंग द नेम ऑन द पैनल is not soliciting the work. It is not a violation of clause 5, clause 6, and clause 7. It is an information to that entity ki you are having a panel. Abhi, I don't know whether you are having a panel or not, but I am volunteering my services to have my firm name on your panel. So in turn, you have answered R.K. Agrawal question, who in turn put it in chat box, though I've requested him to come to Q&A, but you've already answered. Another question is, Pramod Ladda is asking, over a period of time, we get various opportunities and we went to do every work which is coming, but God gave 24 hours only. So shall we go for specialty sector only of one area such as IBC, Kamnila Finance, or can organize portfolio of assignments? In my case, I developed practice in business licensing and did many licensing work, but everywhere my personal presence is required. How to overcome this issue? Pramod Ladda. Pramod ji, aisa hai ki hamare client hame specialized banate hain, plus
मैंने जो विल्फर्ड पेरेटो का एग्जाम्पल दिया 80-20, धीरे धीरे हमें लिस्ट क्लाइंट छोड़ने हैं जो कम से कम फीस देते हैं, ज्यादा डिस्टर्ब करते हैं, जो गुड पे मास्टर्स हैं, और फिर मेरे ऊपर है कि मैं अगर मुझे चार तरह के काम आ रहे हैं तो मैं तीन मेरे ऐसे जूनियर डेवलप करूं या मेरे साथीदार इक्वल डेवलप करूं। और कभी मेरी पार्टनरशिप टूट गई, जैसे डिवोर्स होने के बाद में भी लोग वापस शादी करते हैं ना, दो डिवोर्स होने के बाद में भी तीसरी बार शादी करते हैं, जैसे हम अब्राहम लिंकन का था, कितनी बार फेल हुआ, कितनी बार डिवोर्स हुआ। तो पार्टनरशिप फेल हो गई, किसी पार्टनर ने दगा दे दी, किसी एम्प्लॉय ने दगा दे दी, मेरा जो मैंने सीखता जा रहा हूं जीवन में, उससे हम ज्यादा केवाईसी करेंगे, ज्यादा ड्यू डिलीजेंस करेंगे, ज्यादा परखेंगे, लेकिन हम काम को तो हमें स्केल अप करना है। हम काम को स्केल अप नहीं करेंगे तो हम केवल रोटी और दाल ही खाएंगे, उसमें घी भी नहीं मिलेगा, रोटी में घी भी नहीं मिलेगा। तो एंड दिस इज अ सब्जेक्टिव फील्ड कि मुझे कितना फैलाना है और मुझे कितना प्रैक्टिस को बढ़ाना है। एंड आई एम ऑलवेज अवेलेबल, मैंने मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है और ईमेल आईडी दिया है। मैं मतलब आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा किसी भी मेंबर से बात करना चाहूंगा। आई विल गो टू माई पीपीटी। इसमें स्लाइड शो, सो द टाइटल मैंने रखा है मेक मनी ऑनलाइन। सो यस्टरडे वॉज अ टीचर्स डे और जितने भी मेरे साथी वेबिनार में हैं वो मेरे टीचर्स हैं। हम सब एक दूसरे के टीचर हैं, एक दूसरे से सीखते हैं। तो बिलेटेड टीचर्स डे, द ब्रॉड ग्रुप मैंने बताया कि ट्रेनिंग, कोर, प्रैक्टिस एंड हॉबी। हम हॉबी को प्रोफेशनल इनकम बना सकते हैं। अगर हम किसी गेम में अच्छे हैं तो सीए डिग्री है तो क्या हुआ, मैंने फिल्म डायरेक्टर सीए है, हम स्पोर्ट्स पर्सन बन सकते हैं। या फिर मैंने 40 एरियाज लिखी है, मैं उनको एक तो जैसे कोई स्पेशलाइज्ड ऑडिट है, जैसे ट्रांजैक्शन ऑडिट है, स्टॉक ऑडिट है, क्रेडिट ऑडिट है, या सर्टिफिकेशंस है। जो हमारे ट्रेडिशनल वर्क है वो हमें सबको पता है कि जैसे जैसे चार मेजर प्रोफेशनल है, चार्टर्ड अकाउंटेंट, कंपनी सेक्रेटरी, कॉस्ट अकाउंटेंट एंड एडवोकेट। हम चारों की क्या खासियत है जो केवल वही व्यक्ति कर सकता है, दूसरा नहीं कर सकता है, वो लिमिटेड है। जैसे सीए क्या कर सकता है, कंपनीज एक्ट में जो ऑडिट है, इनकम टैक्स एक्ट में जो है, कोऑपरेटिव एक्ट में जो है, या चैरिटेबल ट्रस्ट में है, क्योंकि वहां लॉ में लिखा है कि प्रैक्टिसिंग सीए कैन डू, देयरफॉर वी कैन डू, नो अदर पर्सन कैन डू। अभी जैसे सेक्शन 138 ऑफ कंपनीज एक्ट में लिखा है कि इंटरनल ऑडिट, जो अभी दो तरह के इंटरनल ऑडिट हो गए, स्टेट्यूटरी इंटरनल ऑडिट एंड नॉन स्टेट्यूटरी इंटरनल ऑडिट। तो कॉस्ट अकाउंटेंट और चार्टर्ड अकाउंटेंट दोनों वो ऑडिट कर सकते हैं अंडर सेक्शन 138। जीएसटी में हमने देखा कि कॉस्ट अकाउंटेंट और चार्टर्ड अकाउंटेंट जीएसटी ऑडिट कर सकते हैं। कंपनी सेक्रेटरी क्या कर सकता है, ओनली सेक्रेटरियल ऑडिट ऑफ रिक्वायर्ड कंपनी कैन बी डन बाई प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरी। कॉस्ट अकाउंटेंट कॉस्ट ऑडिट। एडवोकेट, अगर किसी कोर्ट में जाना है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, तो केवल एडवोकेट जा सकते हैं। मैंने एक पीपीटी स्टडी सर्कल ग्रुप में डाला है और उसमें मैंने 22 ट्राइब्यूनल लिखी है जहां चारों लोग जा सकते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट, कॉस्ट अकाउंटेंट, कंपनी सेक्रेटरी और एडवोकेट। सो द ट्राइब्यूनल प्रैक्टिस इज ऑल्सो, जैसे मैंने इसमें सातवें नंबर पे लिखी है, वी कैन बी अ ट्राइब्यूनल स्पेशलिस्ट। और ट्राइब्यूनल में क्या होगा,
कि ट्राइब्यूनल इज नॉर्मली सेकेंड स्टेज, फर्स्ट स्टेज में रेगुलेटर होगा, जैसे सेबी है, सेबी के ऑर्डर के अगेंस्ट में हम सिक्योरिटीज अपीलेट ट्राइब्यूनल में जाएंगे, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है उसके अगेंस्ट हम अपीलेट ट्राइब्यूनल ऑफ फॉरफिटेड प्रॉपर्टी है उसमें जाएंगे, अभी कंज्यूमर एक्ट में भी एक अथॉरिटी आई है सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी, उसके ऑर्डर के अगेंस्ट में कहीं जाएंगे, कॉम्पिटिशन कमीशन के ऑर्डर के अगेंस्ट में हम अभी वो पहले एनसीएलएटी में जाएगा, अभी पहले कॉम्पिटिशन अपीलेट ट्राइब्यूनल थी, तो 26 मई 2017 को 17 ट्राइब्यूनल मर्ज होके दूसरी ट्राइब्यूनल में मर्ज हो गई, और जितने भी नए बिजनेस लॉ आ रहे हैं ना, जैसे बेनामी लॉ आया, फेमा आया, उन सब में जो ट्राइब्यूनल है उसमें चार्टर्ड अकाउंटेंट, कंपनी सेक्रेटरी, कॉस्ट अकाउंटेंट और एडवोकेट एलिजिबल है। कंपनीज एक्ट के कई काम्स हैं जो जैसे मर्जर अमालगमेशन है, कंप्लायंसेज है, इनकॉर्पोरेशन है, वो सारे काम कर सकते हैं। आईबीसी में अभी जैसे समझो मैं आईबीसी स्पेशलिस्ट हूं, मैं नंबर वन इन द वर्ल्ड हूं, अभी सरकार ने क्या कहा 6 महीना कोई काम नहीं होगा, 25 मार्च 2020 से 6 महीना अगर कोई डिफॉल्ट हुआ है तो आईबीसी अप्लाई नहीं होगा, और 24 मार्च को उन्होंने क्या किया, 1 लाख की जो लिमिट थी उसको 1 करोड़ कर दी, जैसे किसी देश में दारू की प्रोहिबिशन हो जाता है, तो वी शुड बी एडेप्टेबल टू चेंज, हम दूसरा लाइन पकड़ेंगे। एमएसएमई एक सबसे बड़ी एरिया है, एमएसएमई आत्मनिर्भर में, और कई इसके वेबसाइट है जैसे कई मैंडेटरी परचेजेज है, हमें सीए से हटके, मैं इंस्टीट्यूट में भी प्रेसिडेंट को लिखता हूं, वी शुड बिकम बिजनेस एडवाइजर, हम यानी व्यापार कैसे बढ़ा सके लोगों का, उनकी कमाई कैसे बढ़ा सके उस पर काम करना, कॉरपोरेट गवर्नेंस में कॉरपोरेट गवर्नेंस फ्रेमवर्क बनाना यानी पूरे ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ऑडिट कमेटी को ट्रेनिंग देना, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के लिए अभी एक अलग एग्जाम निकली है इंस्टीट्यूट ऑफ इंडियन कॉरपोरेट IICA, 25,000 पूर लाइफ टाइम के लिए है, 5,000 रुपीज फॉर 1 ईयर एंड 15,000 फॉर 5 ईयर्स, और एकदम जूनियर केजी एग्जाम है, जैसे बिजनेस पर्सन अगर उसको बिजनेस करना है तो उसको पैसा लगाना पड़ता है, देयर इज अ जेस्टेशन पीरियड, सिमिलरली प्रोफेशनल हैज टू कीप ऑन इन्वेस्टिंग इन द सेल्फ, कीप ऑन डूइंग द कोर्सेज, कीप ऑन, क्योंकि हम उस कोर्स के अंदर जाएंगे तब पता चलेगा कि हम क्या काम कर सकते हैं। देन मैं ड्राफ्टिंग का पोर्टल बना सकता हूं, मैंने एक किताब लिखी है, या गूगल में 500 से ज्यादा बिजनेस डॉक्यूमेंट है, किसी को LLP एग्रीमेंट बनाना है, पार्टनरशिप डीड बनाना है, पावर ऑफ अटोर्नी बनाना है, हमने माइंड में यह प्रिज्यूम करके रखा है कि यह काम एडवोकेट बेटर ड्राफ्टिंग कर सकता है। मैंने चेंज किया है लाइन, बट मैं विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू एडवोकेट्स बोलता हूँ, जैसे हम लोग हर कोर्ट में एडवोकेट से मिलते हैं, जब मैंने CA बनने के बाद में 83 में पिताजी को कहा कि मुझे लीगल लॉ करना है, पिताजी ने बोला नहीं करना है, तुम यहाँ VT बंबई में VT को VT स्टेशन के पास में एस्प्लेंडे कोर्ट है, आज भी है, बोले बेटा वहां जाओ, 100 वकील कोर्ट के बाहर खड़े हैं कि आपको 20 रुपए में पावर ऑफ अटॉर्नी बनाना है या एफिडेविट बनाना है, आज भी वही हालत है हर कोर्ट के बाहर, आप देखोगे अब वो 20 रुपए से 100 रुपए हो गया सर, हाँ क्योंकि वो 40 सालों में इन्फ्लेशन तो होगा ना, हाँ जी, लेकिन कहने का मतलब मेरे पिताजी 8वीं पास थे, फिर मैंने क्या किया, 3 साल मैंने पॉकेट मनी से LLB किया, और बाद में घर में बताया कि देखो मैंने लॉ भी कर लिया, लेकिन मेरे पिताजी जो मुनीम जी 8वीं पढ़े, उनको क्या मालूम कि हरीश सालवे जी है,
या ऐसे ऐसे एडवोकेट है जो 10 लाख रुपया आधे घंटे का लेते हैं, तो हमारा गोल उस लेवल पे पहुंचने का होना चाहिए। तो ड्राफ्टिंग, एक पूना में कंपनी सेक्रेटरी है चंद्रात्रे करके, कंपनी सेक्रेटरी इंस्टीट्यूट के पास प्रेसिडेंट है, और मैंने कुछ वेबसाइट भी मेरे पीपीटी में डाले हैं, अगर हम गूगल भी करेंगे तो हमें वेबसाइट मिलेंगे। तो दिस कैन बी अ गुड एक्टिविटी, ट्राइब्यूनल कैन बी गुड एक्टिविटी, देन देयर इज अ कॉम्पिटिशन लॉज एंड कंज्यूमर लॉज, विल सक्सेशन लॉज, फैमिली सेटलमेंट। अभी देखो दूसरी चीज, ये जो मैं एरियाज बता रहा हूं ना, ये इनकम टैक्स और जीएसटी के जैसा नहीं है कि हर व्यापारी को इनकम टैक्स रिटर्न भरना ही है, हर व्यापारी को जीएसटी रिटर्न भरना ही है। दिस एरियाज और इकोनॉमिक्स में, जब हम लोग ग्रेजुएशन में थे, हमने इकोनॉमिक्स में पढ़ा था, तीन तरह के मार्केट होते हैं। परफेक्ट मार्केट जिसमें ज्यादा सप्लायर्स हैं और ज्यादा बायर्स हैं, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन एकदम मिनिमम है, विच मीट एक्सपेंसेस एंड लिटिल सरप्लस। दूसरा मार्केट है मोनोपोलिस्टिक। मोनोपोलिस्टिक मार्केट में क्या होता है कि देर आर फ्यू सेलर्स एंड मेनी बायर्स, सो मार्जिन इज मोर। एंड मोनोपोली मार्केट वेर देर इज अ सिंगल सेलर एंड द प्रॉफिट इज हाइएस्ट। So as we grow in our experience, we should move towards monopolistic and monopoly market. Then will, succession laws, family settlement, ये भी एक ऐसी area है। जैसे will के बारे में मैं हमेशा बोलता हूँ कि हर व्यक्ति, जैसे हर व्यक्ति की insurance policy होनी चाहिए, life insurance policy, क्योंकि वो कब मरेगा उसे नहीं मालूम है। और देर इज अ कॉन्सेप्ट कॉल ह्यूमन लाइफ वैल्यू। अगर आज मेरी साल की 12 लाख रुपया इनकम है और मैं सोचता हूँ कि 10% रिटर्न है, तो मेरी 1,20,00,000 रुपया लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी होनी चाहिए। उसका पर्पज है कि आज मैं मरता हूँ तो मेरे घर वालों को 12 लाख रुपया साल का मिलना चाहिए, सो देयर लेवल ऑफ लिविंग रिमेन्स द सेम। तो विल हम हर इनकम टैक्स रिटर्न भरने के बाद में विल बना सकते हैं हर साल, क्योंकि असेट्स चेंज होती है, रिलेशनशिप, समझो कोई बेटा कम कमा रहा होगा, वो ज्यादा कमाने लगता है तो उसको प्रॉपर्टी नहीं दें, या दिस कैन बी अ गुड वर्क। सक्सेशन लॉज इज अ गुड वर्क। फिर लेबर लॉ, जैसे अभी लॉकडाउन में लोगों को सैलरी देनी है कि नहीं देनी है, 12 जून को एक सुप्रीम कोर्ट का इंटरिम ऑर्डर आया था। अभी कॉन्ट्रैक्ट बहुत इसेंशियल हो गए कि एम्प्लॉय के साथ में क्या कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, कब उसको टर्मिनेट कर सकते हैं, उसकी इनएफिशिएंसी पे टर्मिनेट कर सकते हैं। ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट, अभी जैसे मैंने अभी कंप्लीट किया है, एक हफ्ते पहले मेरा रिजल्ट आया है, मैंने एक साल का डिप्लोमा इन ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट किया है NMIMS से ऑनलाइन। तो व्हेन यू डू अ न्यू कोर्स, तो उसमें HRM ऑडिट है, सेटिंग अप HRM डिपार्टमेंट है, जॉब एनालिसिस है, KPI एंड KRA, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स एंड की रिजल्ट एरियाज। तो भगवान ने हमें इतना फर्टाइल माइंड दिया हर व्यक्ति को। जैसे मैं कहता हूं कि जो व्यक्ति ज्यादा एक्सरसाइज करेगा वो स्ट्रोंग बनेगा कि वीक बनेगा, स्ट्रॉन्ग बनेगा। वैसे ही हम माइंड की जितनी ज्यादा एक्सरसाइज करेंगे वो आदमी इंटेलिजेंट बनते जाता है। फिर हम उसको बोलते हैं देख यार ये कि इतना इंटेलिजेंट है, अरे वो पैदा होने से इंटेलिजेंट नहीं हुआ, वो सब भगवान ने सबको एक जैसा माइंड दिया है। कुछ लोगों ने उस पर ज्यादा काम किया है। फिर आर्बिट्रेशन इतना छोटा कानून है, उसमें कोई रूल्स नहीं है, आर्बिट्रेशन एंड कॉन्सिलिएशन एक्ट 1996। और अभी तो हमारे इंस्टीट्यूट ने भी 15 से लगभग ज्यादा हमारे सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग पे है, आर्बिट्रेशन पे है, ट्रेजरी मैनेजमेंट पे है, वेल्थ प्लानिंग पे है, फाइनेंशियल प्लानिंग इज अ डिफरेंट एरिया। तो हमें ये करते रहने चाहिए। उसका 15,000 रुपया लग रहा है, अभी तो लॉकडाउन में फीस भी कम हो गई है क्योंकि ऑनलाइन ट्रेनिंग होती है,
जब फिजिकल क्लास होती थी तो फीस ज्यादा होती थी। मैंने अभी देखा, मैंने इंटरनेशनल टैक्सेशन कोर्स किया था 40,000 भरा, अभी उन्होंने ऑनलाइन 15,000 में अनाउंस किया है। प्लस इंस्टीट्यूट के बाहर इतने कोर्सेज है, समझो मुझे इंटरनल ऑडिट में स्पेशलिस्ट बनना है तो इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनल ऑडिट का कोर्स है CIA, सर्टिफाइड इंटरनल ऑडिटर। अगर मुझे फोरेंसिक एक्सपर्ट बनना है तो देर इज ACFE, एसोसिएशन ऑफ सर्टिफाइड फ्रॉड एग्जामिनर, तो उसका कोर्स है CFE। तो आर्बिट्रेशन बहुत सरल सब्जेक्ट है, जहां कोई भी पार्टी जिसका डिस्प्यूट हुआ है वो कोर्ट में न जाने की बजाय सिविल मैटर्स में, क्रिमिनल में नहीं हो सकता, फिर उसमें अलाइड कॉन्सिलिएशन, मीडिएशन और निगोशिएशन। बैंकिंग इंडस्ट्री की हम काफी काम कर सकते हैं, क्रेडिट ऑडिट, स्टॉक ऑडिट, रेवेन्यू ऑडिट, वन टाइम सेटलमेंट, PMLA ऑडिट, FEMA ऑडिट, रिस्क मैनेजमेंट, NBFC, हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज, मनी लेंडर्स, चिट फंड्स, ये एक फैमिली है, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस। अभी मैं बोल रहा हूं तो मुझे ये याद आ रहा है, अभी नेक्स्ट PPT में मैं उसको NBFC के आगे MFI, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस, HFC, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, चिट फंड, कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी, तो हम उसमें स्पेशलाइज्ड हो सकते हैं। मतलब किसी को उसमें कुछ भी पूछना है तो हम बताएंगे। फिर एक एनर्जी ऑडिट है, कार्बन क्रेडिट, रिन्यूएबल एनर्जी, IPR में 8 कानून है, IPR में ट्रेडमार्क, पेटेंट, डिजाइन, कॉपीराइट, ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस, इंटीग्रेटेड सर्किट लेआउट, प्लांट वेराइटी, बायोडाइवर्सिटी, IPR वैल्यूएशन कर सकते हैं, IPR ऑडिट कर सकते हैं। एक नया एंटिटी इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर, जैसे अभी गांधीनगर में एक पहला खुला है, बट देयर इज अ न्यू एक्ट व्हिच हैज कम इन 2019, IFSC एक्ट, SEZ 2005 में आया था, स्पेशल इकोनॉमिक जोन एक्ट। और मैंने जितनी भी प्रैक्टिस डेवलप की है ना, मैं डिफरेंट सिटीज में जाके, मुझे याद है 2005 में मैंने ACZ की अक्रॉस द कंट्री सेमिनार की थी, 5,000 rupees पर पार्टिसिपेंट में लेता था, और उसमें से 80 लाख रुपया, 1 करोड़, क्योंकि जो ACZ बनता है उसमें 1,000 करोड़, 2,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट होता है। इट इज लाइक अ इंडस्ट्रियल टाउनशिप, जहां 100% टैक्स बेनिफिट है कुछ सालों के लिए। उसी तरह से पहले सेक्शन 10A, 10B था, 100% एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट्स। फिर वैल्यूएशन एक नई एरिया है, जो सेक्शन 247 अभी नया वैल्यूएशन बिल प्रपोज्ड है, तो देर आर 3 कैटेगरीज में, प्लांट एंड मशीनरी, लैंड एंड बिल्डिंग एंड फाइनेंशियल सिक्योरिटीज, वी आर एलिजिबल फॉर फाइनेंशियल सिक्योरिटीज। कैपिटल मार्केट में हम सर्विसेज दे सकते हैं, SME, अभी एक नया स्टॉक एक्सचेंज आने वाला है, सोशल स्टॉक एक्सचेंज, SSE, मतलब लास्ट ईयर फाइनेंस मिनिस्टर। दूसरा अभी जिससे मुझे ये याद आया, अगर मुझे आगे मेरा उस अगर प्रैक्टिस एरिया में नाम होना चाहिए, तो मुझे जब उस विषय का जन्म हो रहा है, विषय का जन्म कैसे होता है, सरकार एक कमेटी बनाती है कि इस विषय पे, जैसे अभी एक पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल, अभी वो बिल ऑलरेडी इंट्रोड्यूस है, नॉन पर्सनल डेटा में रिपोर्ट है, अभी रिपोर्ट के बाद में ड्राफ्ट बिल बनेगा, ड्राफ्ट बिल के बाद में बिल बनेगा, बिल तब बोलते हैं जब वो पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस होता है, आइदर लोकसभा और राज्यसभा, उसके पहले वो ड्राफ्ट बिल होता है, फिर वो स्टैंडिंग कमेटी पे जाता है, फिर उसका एक्ट बनता है, फिर उसके रूल्स बनते हैं। तो इस पीरियड में 2 साल निकल जाते हैं, 1 साल 2 साल। तो अगर मुझे एक्सपर्ट बनना है तो जब वो सब्जेक्ट पैदा हुआ है तब से मुझे उस पर पढ़ना शुरू कर देना चाहिए, बोलना शुरू कर देना चाहिए, आर्टिकल लिखना शुरू कर देना चाहिए। दूसरे लोग तो सोए हुए हैं,
उनके पास समय ही नहीं है, और जब तक वो विषय इंप्लीमेंट होगा मेरी नॉलेज उन सबसे ज्यादा होगी. दिस इज अनदर फंडा ऑफ बिकमिंग एक्सपर्ट. फिर वर्चुअल सीएफओ जैसा है वैसा हर फील्ड में हम वर्चुअल बन सकते हैं. वर्चुअल जनरल लीगल काउंसिल, वर्चुअल डॉक्यूमेंट ड्राफ्टर्स. तो हम कॉन्ट्रैक्ट ले सकते हैं, देखो हर महीने हम इतना चार्ज करेंगे और तेरा पूरा व्यापार का जो भी काम होगा वो हम करेंगे. फिर वी कैन बी स्पेशलिस्ट इन इकोनॉमिक ऑफेंसेस. बेनामी प्रॉपर्टी लॉ है, पीएमएलए है, ब्लैक मनी एक्ट है, चैरिटेबल ट्रस्ट, एनपीओ, एफसीआरए, सोसाइटीज का जो वर्क है, इंटरनेशनल एंड एनआरआई टैक्सेशन है, प्राइवेट इक्विटी रीस्ट्रक्चरिंग. फिर इंटरनल ऑडिट, इंटरनल ऑडिटर की स्किल स्टेट्यूटरी ऑडिटर से एकदम अलग है. इंटरनल ऑडिटर का काम है हाउ टू प्रिवेंट फ्रॉड, हाउ टू, अगर एक बार मेरे रिपोर्ट में कोई डेफिशिएंसी आ गई है तो अगली बार नहीं आनी चाहिए. आई हैव टू मेक इंटरनल कंट्रोल स्ट्रॉन्ग. तो जैसे कोसो का इंटरनल कंट्रोल है, कोसो इज अ कमिटी ऑफ स्पॉन्सरिंग ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ट्रेडवे कमीशन. वो यूएस की 5 संस्थाओं ने बनाई है. उनके 2 फ्रेमवर्क फेमस है, इंटरनल कंट्रोल एंड एंटरप्राइज रिस्क मैनेजमेंट, जो मैंने 25वीं अपॉर्चुनिटी में लिखा है. रिस्क मैनेजमेंट कोसो ईआरएम रिस्क ऑडिट. सीएसआर एक बहुत बड़ी एरिया है. जैसे अभी हम सेक्शन 135 में अमेंडमेंट देख रहे हैं कि 2% स्पेंड करना पड़ेगा मैंडेटरी, नहीं है तो आपको उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा. 7th शेड्यूल में 12 आइटम है. और तो हम सीएसआर पॉलिसी, उसके कई ग्रांट्स हैं, एसडीजी 17 यानी सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट गोल यूनाइटेड नेशन ने बनाई है जो 2030 तक हर देश को अचीव करनी. उसके पहले एमडीजी थे 2000 से 2015 तक. फिर फेमा, कॉफे पोसा, साफेमा. और जो भी मेंबर चाहता है कि वो पर्टिकुलर एरिया में काम करेगा, उसको 0 मालूम है, मैं उसके साथ में काम शुरू करूँगा. आज भी कर सकते हैं, 6 बजे के बाद में भी सफिशियंट टाइम है, जब तक हम सोएंगे 8-9 बजे तक, या उसके बाद में कल से आप मुझे कभी भी. साइबर सिक्योरिटी मतलब हर चीज साइबर हो रही है, वर्क फ्रॉम होम हो रहा है, WFH. तो फ्रॉड प्रिवेंशन इन साइबर सिक्योरिटी मेजर्स, सॉफ्टवेयर इवेल्युएशन, साइबर पॉलिसी, कंप्लायंस ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट. इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के अंदर एक अथॉरिटी है सर्ट इन, सेट कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम इंडिया की. और ट्राइब्यूनल है जो अभी पहले साइबर ट्राइब्यूनल थी, बट दैट इज मर्ज इन 2017 विथ टेलीकॉम डिस्प्यूट सेटलमेंट ट्राइब्यूनल. फोरेंसिक ऑडिट एक बड़ा एरिया है, फ्रॉड प्रिवेंशन एंड फोरेंसिक ऑडिट. फिर आत्मनिर्भर भारत, 20 लाख करोड़ से ज्यादा जो पैसा लगना है, तो उसकी स्कीम्स क्या है, लोग कैसे फायदा ले सकते हैं. फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, सेंट्रल एंड स्टेट सब्सिडी, जैसे अभी हरियाणा गवर्नमेंट ने पॉलिसी निकाली है, गुजरात ने पॉलिसी निकाली है. गुजरात में उन्होंने कहा है 40,000 करोड़ 5 साल में खर्च करेंगे. अगर हम 5% भी हम सोचे कि प्रोफेशनल फीस हो सकती है, तो 2,000 करोड़ रुपया उसमें फीस आ सकती है. ये साइबर सिक्योरिटी मेरा रिपीट हो गया है. सिस्टम ऑडिट, GDPR, ये यूरोपियन यूनियन ने जनरल डेटा प्रोटेक्शन रूल्स बनाए, उसको देख के हमने पीडीपी पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन, फोरेंसिक ऑडिट भी रिपीट हुआ है. यस, इंश्योरेंस एंड पेंशन सेक्टर, हम लोग इंश्योरेंस ब्रोकर बन सकते हैं विथ फुल सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस. इंश्योरेंस ब्रोकर इज डिफरेंट एंड इंश्योरेंस एजेंट इज डिफरेंट.
इंश्योरेंस ब्रोकर सारी इंश्योरेंस कंपनीज के पास रजिस्टर्ड होता है. रियल एस्टेट लॉज जैसे एक यही एक संपत्ति है जिसमें वर्ड रियल यूज करते हैं क्योंकि इसमें वैल्यू ज्यादा होती है. रेरा इज अ गुड इंडस्ट्री स्पेसिफिक स्पेशलाइजेशन फार्मा टेलीकम्युनिकेशन. हम बिजनेस ग्रोथ कोच बन सकते हैं. हमारे कोई भी हम एक प्रोग्राम करके कि हाउ टू इंक्रीज बिजनेस. विवेक बिंद्रा को सुनो, ही इज अ बिजनेस ग्रोथ कोच. एनबीएफसी ये भी एक रिपीट हुआ है. तीन चीजें रिपीट हुई है. कोऑपरेटिव सेक्टर, अभी ये जो मैंने वर्स 5 जो पहले बोला था भगवत गीता का, ये क्या कहता है, मैंने इंग्लिश का बोलता हूं. अ मैन मस्ट इलेवेट हिमसेल्फ. मैं मुझे ही अपने आप को पेट करना पड़ेगा. राजकुमार यू आर बेस्ट. मुझे सतीश जी की और जगजीत जी की प्रशंसा की कोई जरूरत नहीं है. मुझे ही अपना लेवल ऊपर लेके जाना पड़ेगा. देयर इज अ डिस्टिंक्शन बिटवीन प्राउड एंड सेल्फ एस्टीम. प्राउड नहीं आना चाहिए दिमाग में. प्राउड अगर आया तो वो प्रोग्रेस को ब्रेक लगाता है. बट माई सेल्फ एस्टीम हैज टू बी जैसे हमारे मोबाइल की बैटरी है, इट शुड बी 100% चार्ज. अ मैन मस्ट इलेवेट हिमसेल्फ बाई हिज ओन एक्शन ओन माइंड, नॉट डिग्रेड हिमसेल्फ. द माइंड इज द फ्रेंड ऑफ द कंडीशन्ड सोल एंड हिज एनिमी एज वेल. तो हमारा माइंड ही हमारा माइंड के ऊपर भी एक किताब है दीप त्रिवेदी की, उसका आप गूगल भी. आई एम द माइंड, मतलब माइंड एक इंटेंजिबल चीज है. हमारे बॉडी में 11 सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम, 11 ऑर्गन सिस्टम है. बट माइंड सबको कंट्रोल करता है. देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन ब्रेन एंड माइंड. ब्रेन इज अ फिजिकल थिंग. जैसे हम बाइंग राइट ब्रेन और लेफ्ट ब्रेन की बात करते हैं. एंड लाइफ शुड बी वेरी एंथुजियस्टिक. अगर मुझे प्रोग्रेस करनी है तो आई हैव टू जंप. अगर मैंने क्या किया है, मेरे मोबाइल में हर 2 घंटे के बाद में अलार्म लगाया है. वेयर आई पुट अ ब्रेक, आई डू अ रीअफर्मेशन. आई एम वेरी इंटेलिजेंट, आई एम प्रोग्रेसिंग, आई एम वेरी फॉर्चुनेट, I am lucky to have such friends, such family members. So we have to charge ourselves. Like, you know, we do a mobile battery charging. Then affirmation, I am in charge of my mind. I am strong in my mind. I feel good about एक हेल हेरोल्ड की किताब है मिराकल मॉर्निंग. उसने सेवर्स एस ए वी आर एस, तो उसने क्या कहा, मॉर्निंग में पहला साइलेंस होना चाहिए, दूसरा अफर्मेशन होना चाहिए, तीसरा विजुअलाइजेशन होना चाहिए. मतलब मुझे अपने आप को बहुत ऊपर देखना है. चौथा एक्सरसाइज होना चाहिए, पांचवा रीडिंग होना चाहिए और कुछ राइटिंग होना चाहिए, स्क्रिबलिंग. साइलेंस सेवर्स, साइलेंस अफर्मेशन, विजुअलाइजेशन, एक्सरसाइज, रीडिंग एंड स्क्रिबलिंग. आई बिलीव इन मी. पैम्परिंग, देखो मैं कब एंथुजियस्टिक हो सकता हूं, व्हेन आई एम फुल्ली हैप्पी. मुझे कोई ग्रम्बलिंग नहीं होनी चाहिए, यार मैंने सीए क्यों किया है, यार मैं मुझे एमबीए करना चाहिए था, मैं गुड़गांव में क्यों हूं, मुझे तो बंबई में होना चाहिए था. कहां फंस गया, कहां फंस गया. व्हेन यू हैव अ कंप्लेंस यू कैन नॉट प्रोग्रेस. सक्सेसफुल वही होता है जो एग्जिस्टिंग सर्कमस्टांसेस को पार करता है. ऑन एंड आई हैव टू लाइक. अगर मुझे कंकरेंट ऑडिट मिला है तो आई हैव टू एंजॉय कंकरेंट ऑडिट. मैं बोलूं यार 2000 फीस है, मैं क्यों कर रहा हूं, ये क्लाइंट है, इसका इनकम टैक्स रिटर्न वो आता है तो उसका चेहरा देखने का भी मन नहीं होता है कि यार वो 500 रुपया फीस देता है. तो आई हैव टू
वो बोलते हैं ना कि लाइक व्हाट यू डू डू व्हाट यू लाइक. तो मेक यू मस्ट हैव अ ऑलराउंड लाइफ, हॉबी, स्पिरिचुअलिज्म, एंटरटेनमेंट, योर ईटिंग, मूविंग, कीप द कंपनी यू लाइक. जैसे मैंने कहा मैं ससेप्टेबिलिटी टू निगेटिविटी, जो लोग मुझे निगेटिव बात करते हैं उनको एक दो बार बोलता हूँ देख यार ऐसा मत कर मेरे साथ, मैं मुझे ये बिजी वर्ड, जैसे मैं एक बिजी वर्ड है मैं लोगों को बोलता हूँ देख बिजी वर्ड मेरी डिक्शनरी में भी नहीं है और तेरी डिक्शनरी में भी मत रख और मेरे साथ में वो बोल मत. ये मैंने ब्रह्म कुमारी का एक ऐप लगाया है जैसे अभी वो कुछ बजा रहा तो उसको आप फिर दूसरी बार फिर तीसरी चौथी बार भी तो उसको आप ब्लॉक कर दो यार मुझे तो उससे बात नहीं करनी. एनहांस कंटिन्यूअसली योर मार्केट प्राइस, कीप ऑन लर्निंग. मैं साल में छह से ज्यादा कोर्सेज करता हूं. अभी मैंने सीएफए का एनरोल किया था, सर्टिफाइड फाइनेंशियल एनालिस्ट है, सीएफई का एनरोल कर रखा है, सीआईए एनरोल कर रखा है, एमए इन साइकोलॉजी इग्नू का, एमए इन इकोनॉमिक्स, एलएलएम एनरोल कर रहा हूँ एनएमआईएमएस का. तो ये खुद के इंटरेस्ट पे है. लोग बोलेंगे अरु क्या तू करता है करता रहे, हमको नहीं करना है. ठीक है नहीं करना है नहीं करना है, इट इज योर चॉइस, बट वी हैव टू कीप ऑन एनहांसिंग अवर स्किल. जब हम वो उसको पढ़ते हैं ना तो हमें आइडिया आती है अरे इसमें काम कर सकते हैं. स्केलिंग अप आवर एक्टिविटी. मनी मनी किसके पास आता है, मनी उसके पास आता है. जैसे इसमें कई किताबें हैं, रिच डैड पुअर डैड, देयर इज अ लॉ ऑफ अट्रैक्शन, जैसे सीक्रेट करके एक किताब है. तो व्हेन यू फील दैट यू आर हैविंग लॉट ऑफ मनी देन मनी कम्स. इफ यू कीप ऑन सेइंग यार मेरे पास पैसे ही नहीं आता है, मेरी प्रैक्टिस ही नहीं बढ़ती है, मेरे क्लाइंट ही नहीं आते हैं, तो यू आर पासिंग अ मैसेज टू यूनिवर्स दैट यू आर नॉट सक्सेसफुल. देयर इज अनदर बुक कॉल्ड पावर ऑफ नाउ, यानी जो करना है इमीडिएट करो. सक्सेस बिलोंग्स टू दोज हु बिलीव इन द पावर ऑफ देयर आइडियाज. सो चेंज योर थॉट्स एंड यू विल चेंज योर वर्ल्ड. हम थोड़े क्वेश्चन ले सकते हैं फिर, मेरे कुछ और स्लाइड है सतीश जी. यस सर. एंड जगजीत जी, एक क्वेश्चन था मनीष जैन का, हाउ टू अप्रोच फॉरेन क्लाइंट्स, व्हिच यू ऑलरेडी आंसर्ड एक्चुअली इनडायरेक्टली. ब्लॉग बनाओ, यूट्यूब वीडियो बनाओ. हमारे भारत देश की एम्बेसीज है सारे कंट्रीज में, देयर आर 192 कंट्रीज. सबको लिखो कि कीप योर नेम ऑन द पैनल. सबका डेटा इजीली अवेलेबल है गूगल में. गूगल में टाइप करो एम्बेसीज ऑफ इंडिया आउटसाइड इंडिया, और दूसरे देशों की एम्बेसीज हमारे कंट्रीज में है. फिर हमारे कंट्रीज में हर दूसरे कंट्री का चेंबर ऑफ कॉमर्स है, इंडो अमेरिकन चेंबर ऑफ कॉमर्स, इंडो अफ्रीकन चेंबर ऑफ कॉमर्स, इंडो यूके चेंबर ऑफ कॉमर्स, इंडो यूरोपियन चेंबर ऑफ कॉमर्स. आप गूगल में टाइप करो. ये आपने अच्छा सवाल किया, मैं 300 से ज्यादा चेंबर ऑफ कॉमर्स का मेंबर हूं. तो आप क्या करो, हर साल एक दो में इन्वेस्ट करो, दूसरे साल दूसरे में इन्वेस्ट करो, तीसरे साल, मतलब तब तक आपको एक दो क्लाइंट मिल जाएंगे, आपका कॉस्ट रिकवर हो जाएगा. या आप क्या करो, मेंबर मत बनो, वहां लिखो कि आई कैन एड्रेस ऑन हाउ टू सेटअप अ बिजनेस इन इंडिया. अगर तो फेमा स्पेशलाइजेशन लो, इंटरनेशनल टैक्सेशन का स्पेशलाइजेशन लो, अपने आप काम आएगा. आप सिल्वा माइंड कंट्रोल यूज करो कि आपके 10 फॉरेन क्लाइंट हैं, आप यूके में बैठे हो कंसल्टेंसी कर रहे हो, आप यूके यूएसए में बैठे हो, बिलीव मी दिस वर्क्स. अगर हम सोचेंगे ये नहीं काम करता है तो नहीं काम करेगा. यस सतीश जी, अनदर क्वेश्चन. क्वेश्चन इज प्लीज टेक्स्ट बुक ऑफ नेम व्हिच टॉक अबाउट शेक्सपियर्स. नेपोलियन हिल, थिंक एंड ग्रो रिच. थिंक एंड ग्रो रिच.
ये 1930 में इस व्यक्ति ने 25 साल रिसर्च की ऑन द 500 richest पीपल ऑफ द वर्ल्ड ऑफ यूएसए, और इसकी एक दूसरी किताब भी है, मेरे पास सारी पीडीएफ है, तो आइदर अ मेंबर कैन व्हाट्सएप टू मी और आई कैन आई विल आल्सो सेंड टू बोथ द कन्वीनर एंड डेप्यूटी कन्वीनर. आउट विद द डेविल. So what you can start doing, sir, so instead of sending all together, keep on sending one daily. We'll forward to each member one daily. Yes. Next question is how to build knowledge in any new field and generate income from it. Vidya Khanna. नहीं देखो course करो आप जैसे IPR सीखना है तो पहले तो उसकी किताब खरीद सकते हो physical किताब Google में रोज डिसाइड करो कि एक 1 hour एवरी डे यू विल स्टडी ऑन दैट सब्जेक्ट. फाइंड आउट अ गुरु. डू द लर्निंग विथ मी क्योंकि मेरी नॉलेज बढ़ेगी. मैं हमेशा कहता हूँ अभी आज मैंने 2 घंटे बात की है तो मुझे पता चला यार 3 अपॉर्चुनिटी को मैंने डबल लिख दिया है. मुझे जो सवाल आ रहे हैं उससे भी मैं काफी सीख रहा हूँ. उस पर बोलना शुरू कर दो. मैंने जो एक टेक्निक बताई जिस विषय पे प्रैक्टिस डेवलप करनी है सारे स्टडी सर्कल को लिखो कि मैं इस पे बात कर सकता हूँ विथ जीरो नॉलेज एंड देन यू विल वर्क बैकवर्ड. उस पे किताब लिखो. ये श्याम गुप्ता जी पूछ रहे हैं आई एम इन जॉब एज CFO इन रियल एस्टेट ग्रुप फॉर लास्ट 21 इयर्स. आई ऑलवेज डू वर्क इन एडवांस एंड व्हेन आई आस्क माय मैनेजमेंट आई प्रेजेंट इट. Hence, people do not value me. Please suggest how to deal. पहले काम करके जब भी पूछा और अभी immediate दे दिया तो कोई value नहीं करता है. How to do it? How to go about it? नहीं नहीं श्याम जी ये हमारा self talk है कि कोई value नहीं करता है. हमारा value तब होगा जब हम we talk about growing business. समझो अगर आपका real estate company construction में है तो हाउ वी कैन कंस्ट्रक्ट इन अदर सिटीज, हाउ वी कैन कंस्ट्रक्ट आउटसाइड इंडिया, हाउ वी कैन अक्वायर गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स, हाउ वी कैन मेक मोर मनी. सी द ओनली कंप्लायंस ऑफ CFO, दोज CFOs हु आर ओनली इन कंप्लायंस दे नेवर बिकम CEO. चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स ओनली दोज पीपल बिकम दोज हु गो इन बिजनेस एंड कंप्लायंस इज अ बाई प्रोडक्ट. I have to be a multitasker. तो और जैसे अभी मैं आज 2 घंटे बोल रहा हूं मुझे आप लोग प्रशंसा करो या नहीं करो मैं अपने आप को थपथपा रहा हूं तो मेरा एंथुजियाज्म कम नहीं होना चाहिए. Right. तो अगर उसको आप प्रैक्टिस करना शुरू कर दोगे ना कि आई एम एप्रिशिएटेड, मतलब मैं अभी जैसे भाषण शुरू करने के पहले भगवान के आगे मैं इतना ताली बजाता हूं कि पार्टिसिपेंट मुझे स्टैंडिंग ओवेशन दे रहे हैं. सो आई एम कंडीशनिंग माय माइंड. आई एम यूजिंग सिल्वा माइंड कंट्रोल टेक्निक. जोसे सिल्वा की किताब है सिल्वा माइंड कंट्रोल विच इज लाइक अ सीक्रेट और लॉ ऑफ अट्रैक्शन. देयर इज अनदर बुक कॉल्ड एल्केमिस्ट. यस सतीश जी नेक्स्ट क्वेश्चन. प्रमोद लड्डा का क्वेश्चन है व्हेन वी गेट गुड वर्क we need team to deliver quality service and manpower needs increases but retain skilled manpower is tough task nowadays for small payment staff leave job. How to increase team, how to retain skilled team and how to increase more team for long term relationship. So HRM ki baat kar rahe hain. Haan. Management ki baat. Aur main request karunga abhi kitne participants hain. 145 है सर, as of now. मैं जो लोग सवाल नहीं पूछे है ना मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हर पार्टिसिपेंट को एक सवाल पूछना है. जो बार बार पूछ रहे हैं वो तो वेलकम है ही. तो प्रमोद जी मैंने अभी जैसे मैं रिसर्च में काफी हूँ. पहले मैं लोगों को 30,000 देता था, 1-2 महीना रुकते थे. अभी मैंने 10,000 कर दिया है. ज्यादा KYC किया है. 100 में से 1 को रखता हूँ और खुद की मैंने कैपेबिलिटी बढ़ाई है कि आज कोई पूरा छोड़ के चला जाता है तो खुद भी काम कर सकते हैं. तो दिस इज अ ट्रायल एंड एरर वेयर यू क्रिएट अ शॉप
SOP, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर फॉर एवरी वर्क, ये चेकलिस्ट ए बी सी डी, ये काम ऐसे होगा, बिकॉज मोस्ट ऑफ आवर वर्क इज रिपीटेटिव वर्क. तो आपको ये और माइंड में ये निकाल दो कि मैं उसके भरोसे हूं. प्लस ह्यूमन, जैसे मैंने अभी डिप्लोमा किया एचआरएम का, मुझे कई नई आइडियाज आई हैं. यू कैन, मतलब वी हैव टू बी एम्पैथेटिक. अभी आज जैसे कुछ मैंने नए टीम मेंबर्स रखे हैं, मैं 1 आवर उनको बोलता हूं तुमको जो सीखना है उसके बारे में मैं बात करूंगा. आवर डे स्टार्ट यू नो विथ देयर पर्सनल डेवलपमेंट. 1 आवर आई इन्वेस्ट इन देम. इन द प्रोसेस आई लर्न एंड देन 7 आवर्स देयर आउटपुट इज मिराकुलस. आई सेंड देम इन अ ट्रेनिंग प्रोग्राम. तो आपको अपने हिसाब से नुस्खे बदलने पड़ेंगे, ट्रायल एंड एरर करना पड़ेगा और अपने आप को बोलना पड़ेगा आप सब काम कर सकते हो. जितना आप डिपेंडेबिलिटी कम करते जाओगे ना, उतना आपका पावर बढ़ेगा. राइट. व्हाट शुड बी द आइडियल गोल एट द एज ऑफ 70 बिसाइड्स मनी? सुरेश भंडारी इज आस्किंग, द वेरी सीनियर मेंबर ऑफ आवर स्टडी ग्रुप. आइडियल, देखो, मनी गोल इज अ पर्सनल गोल, बट मनी इज वेरी इंपॉर्टेंट. मैंने ये जो इंटरनेशनल कोर्स है 4 साल पहले किया है, थिंक एंड ग्रो रिच, इसकी $5,000 फीस थी. उस समय 4 साल पहले मेरा जो मेंटर था बेल्जियम से, मैंने उसको कहा मुझे पैसा नहीं कमाना है, मैं रिटायरमेंट में जाना चाहता हूँ. मैंने इतना, भगवान ने मुझे सफिशियंट दिया है, आई कैन लिव अ लग्जरी लाइफ. उसने मुझे कहा, राजकुमार, उसने हंसा, पहला कन्वर्सेशन था वो After this course, Think and Grow Rich. तो आज मैं ऐसे काम करता हूं जैसे मेरा पहला दिन प्रैक्टिस का है और मैं 125 साल जीना चाहता हूं. कल मेरा प्रेजेंटेशन था, अभी मैंने इसमें मैंने ये कुछ स्लाइड, मैं तुरंत कुछ स्लाइड बताता हूं और फिर मैं तो प्रिंसिपल ऑफ इंप्रेशन ऑफ इंक्रीज ये हमने बात कर ली है. ये हाउ वी शुड हैव क्रिएटिव आइडियाज, अनलिमिटेड थॉट्स, फिर फिक्स्ड माइंडसेट, ग्रोथ माइंडसेट, कॉन्शियस एंड सबकॉन्शियस माइंड. सबकॉन्शियस माइंड इज मे बी 1 crore टाइम पावरफुल देन कॉन्शियस माइंड. सेल्फ टॉक हैज टू बी वेरी वेरी पॉजिटिव टॉक. फिर मैंने रिचेस्ट पीपल इन द वर्ल्ड की, तो कल जब था ना, मैंने कहा जेफ बेजोस के पास $200 billion है. जगजीत जी जरा कैलकुलेट करके बताओ ना कितने रुपीज होते हैं. $200 billion है. तो 1 billion में बहुत अच्छा लग रहा है. 1,000 million होता है. पहले डॉलर में कैलकुलेट करो कितने करोड़ डॉलर है. Then we have to multiply with that. तो 1 billion में 100 crore होते हैं, क्योंकि 1 million में 10 lakh होते हैं. Yes, sir. तो 20,000 crore हो गए. 20,000 crore $20 billion हुआ मल्टीप्लाइड बाय 75. हाँ, तो 15 lakh crore. तो मैंने कल के प्रेजेंटेशन में कहा कि आई वांट टू बी एट नंबर 1. जैसे अभी मुकेश अंबानी कैसा ऊपर चढ़ रहे हैं नीचे, मतलब फॉर्ब्स पीरियोडिकली ये लिस्ट बनाता है, बिल गेट्स, मार्क जुकरबर्ग, मुकेश अंबानी, वैसे ही मैंने रिचेस्ट चार्टर्ड अकाउंटेंट इन इंडिया का लिस्ट बनाया है. तो ऑफ कोर्स पहला तो इंडस्ट्रियलिस्ट है. फिर आई वाज सरप्राइज्ड टू सी मिस्टर मनोहरन, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम, बिकॉज ही जॉइंड द काउंसिल आफ्टर आई जॉइंड. आई जॉइंड काउंसिल इन 98, ही जॉइंड इन 2001. सो आई विजिटेड हिज ऑफिस इन 2001, बट नाउ ही इज अ थर्ड रिचेस्ट इंडियन इन द CA in India. And of course, Piyush Goyal is an industrialist, we can say, because he comes. Rameshwar Thakur is a, he's no more, but he's a fourth. At the fourth position. हाँ, तो कहने का मतलब है, the answer to Surendra Bhandari ji, ना, क्या नाम है? Suresh Bhandari.
सुरेश भंडारी जी, आप इमेजिन कीजिए, जैसे मैं गोल बनाता हूं ना अभी 1,00,000 करोड़, आपको जो चाहिए वो आप इमेजिन कीजिए, और ये हवा में सपने नहीं देख रहे हैं हम। फिर आपको वो 13 प्रिंसिपल अप्लाई करने पड़ेंगे, बर्निंग डिजायर, डी फाकी डेली वाले फेकू, ब्लाइंड फेथ, ऑटो सजेशन, स्पेशलाइज्ड नॉलेज, इमेजिनेशन, ऑर्गेनाइज्ड प्लानिंग, और फिर उस किताब में। तो आपके पास कितना पैसा, देखो सबसे पहले तो आप एकदम खुश होने चाहिए, ऐसे रोज नाचने चाहिए, तो पैसा उसके लिए जरूरी नहीं है। फिर आप गोल बनाओ, तो आप जो गोल बनाओगे यू कैन शेयर विथ मी ऑन माई व्हाट्सएप नंबर एंड वी विल वर्क ऑन दैट गोल। लेकिन मैं सोचता हूं 1,000 करोड़ तो होना ही चाहिए। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम अतुल चौहान। हाउ टू सर्वाइव इन अंडरकटिंग ऑफ फीस इन करंट सिचुएशंस? Client only concerned to low fees. They don't require quality service. Very genuine question to all practitioners. नहीं, इसमें अतुल चौहान जी मेरा पहला सवाल है, ये जो आप ये किताब पढ़ोगे ना वॉलेस वॉटल्स की, वो बोलता है कि अगर आप बोलोगे कि सरकार खराब है, म्यूनिसिपैलिटी काम नहीं करती है, तो वैसा ही होगा। दूसरे प्रैक्टिशनर्स क्या कर रहे हैं, अंडरकटिंग कर रहे हैं क्लाइंट, ये हमारा डर है कि वो 5,000 बोल रहा है तो हमने 5,000 में काम नहीं किया तो वो दूसरे के पास चला जाएगा, या मेरी एग्जिस्टिंग फीस 5,000 है, मैं उसको 7,500 करना चाह रहा हूँ और वो बोलता है नहीं नहीं मैं तो 5,000 ही दूंगा, और मुझे लग रहा है कि मैं 5,000 में जरा भी हैप्पी नहीं हूँ, उस क्लाइंट का काम ही नहीं करना चाहता हूँ। तो ये मेरा डर है, आप उस डर से बाहर आइए, उसको जाने दीजिए, तब आपके पास सोचने का टाइम होगा, कुछ सीखने का टाइम होगा, कुछ नए वर्क पे सोचने का काम होगा, आपको ऐसा लगेगा कौन आपका क्लाइंट बन सकता है। प्लीज प्लीज अलाउ दैट क्लाइंट टू गो, एंड प्लीज रिमूव द प्रेजम्पशन कि अदर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स आर डूइंग अंडरकटिंग अदर प्रोफेशनल, दैट इज देयर जॉब। I don't have a control on what, I don't have a control even on my family members. I don't have a control on my spouse. I don't have a control on my children. और सबसे बड़ी बात है clients का काम है कहना, सामने वाला CA तो इतने में करता है, let them. So आप उसको just बोलो कि भाई जाओ उसी से करा ले भाई। सर इसमें एक चीज ऐड करना चाहूंगा, जो आर्ट ऑफ नेगोशिएशन है उसके ऊपर we have to do some work. Being a practicing chartered accountant or as an industry person, we have to work on this art of negotiation. जगजीत जी आपने एक अच्छा सवाल, मैं कुछ कहना चाहूंगा, जैसे अगर कोई डॉक्टर है एकदम एक्सपर्ट है, लेकिन क्लाइंट को बोले, पेशेंट को बोले कि मैं पहला ऑपरेशन कर रहा हूँ, फ्री में करेगा तो भी कोई नहीं करवाएगा। मैं जैसे जब क्लाइंट से बात करता हूँ ना, मैं बोलता हूँ आई एम द बेस्ट इन द वर्ल्ड, आपको मेरे जैसा प्रोफेशनल नहीं मिलेगा, और मैं आपकी सारी बीमारियां दूर करता हूं, आई एम ए फाइनेंशियल डॉक्टर, आई विल लुक इनटू ऑल एस्पेक्ट्स। फिर मेरी बात में वजन भी होना चाहिए, मतलब मेरा ऐसा एक्सपीरियंस भी होना चाहिए और गेन भी करना चाहिए कॉन्फिडेंस के साथ। तो वी हैव टू टॉक, आपने सही बात की, व्हेन वी टॉक व्हाट वी हैव टू टॉक वी शुड नो व्हाट वी आर टॉकिंग, कि दूसरा क्लाइंट आपका इतने में दूसरा प्रैक्टिशनर कर देगा, बाद में इनकम टैक्स की नोटिस आएगी, बाद में एडिशन लगेगा, और बाद में जब 271(1)(c) की पेनल्टी भरोगे ना 3 times, तब आपको पता चलेगा कि कितने में काम देना चाहिए। और हम केवल आपका इनकम टैक्स नहीं देखते हैं, पूरी फाइनेंशियल प्लानिंग देखेंगे, आपका बिजनेस कैसे बढ़ेगा, आप क्या ग्रोथ कर सकते हो। वी हैव टू डू दिस टॉक, कोई इसको बोलेगा अनएथिकल है, वो उसको बोलने का तरीका है। आई डोंट कंसिडर दिस अनएथिकल एट ऑल, व्हाट आई एम सेइंग इज एथिकल। व्हाट इज अनएथिकल? व्हेन आई एम चीटिंग समबडी, आई एम डूइंग समथिंग विच शुड नॉट बी डन। यस सतीश, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आई हैव अ हिडन डिजायर टू बिकम अ केटरर। इन्होंने नाम नहीं लिखा अपना, इवेंट मैनेजर। सो ही वोंट, अरे भाई आज ही बन जाओ। मैंने कहा कि देखो
वो जो डर गया क्रिटिसिज्म, फियर ऑफ क्रिटिसिज्म, अरे सीए और कैटरर, अरे भाई मैंने सुना है कैटरिंग में 100% इनकम है, 50 रुपए का माल 100 रुपए में बेचते हो, और ये ऐसा प्रोडक्ट है जैसे बिजनेस में हम क्या देखते हैं, जिसका कंजम्पशन कभी खत्म नहीं होगा, जब सारी पॉपुलेशन खत्म हो जाएगी वर्ल्ड में तभी इसका कंजम्पशन खत्म होगा। और उसमें कोविड में भी सबको खाना चाहिए। आगे वो उनका मेन क्वेश्चन है, समटाइम इट गिव मी बर्निंग डिजायर बट व्हेन आई रीड समथिंग डिफरेंट आई गेट फियर इन माय माइंड दैट हाउ आई कैन बी सक्सेसफुल इन दिस न्यू वेंचर। सो जीत क्या, कोई भी नया बिजनेस में पहले आप फ्रेंचाइजी लो, ऑलरेडी कैटरर को नए क्लाइंट दे सकते हो, आप सोशल मीडिया पे बिजनेस क्रिएट कर सकते हो, आप जैसे हम इवेंट ऑर्गेनाइजर का काम है, यू कैन क्रिएट यूट्यूब चैनल, यू कैन क्रिएट सोशल मीडिया, यू कैन क्रिएट फ्लायर्स, तो कोई भी काम शुरू किया जा सकता है। आई वुड लाइक टू बी योर हिज पार्टनर, ही कैन कॉन्टेक्ट मी, आई विल बी अ कैटरिंग पार्टनर। मैंने चैट बॉक्स में, डॉक्टर साहब ने भी चैट बॉक्स में अपना नंबर पहले शेयर किया था, मैंने उसे रिपीट कर दिया। संजीत हैप्पी पूछ रहे हैं कि इफ यू आर स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स और टैक्स ऑडिटर ऑफ ए कंपनी, कैन दैट फेलो बी अंडरटेकिंग एडिशनल गोल्ड माइन वर्क व्हिच यू जस्ट मेंशनड फॉर दैट पर्टिकुलर क्लाइंट, इज देयर एनी आईसीआई और एमसीए गाइडलाइंस और एनी रिस्ट्रिक्शंस ऑन इट। और अभी रिसेंटली नफरा की भी एक मैनेजरल सर्विसेज की गाइडलाइंस वो डेफिनेशन आई है। जी कंपनी के केस में वी ऑल नो कि सेक्शन 144 ऑफ द कंपनीज एक्ट प्रिस्क्राइब्स 8 सर्विसेज व्हिच वी कैन नॉट रेंडर, तो ये केवल कंपनी के केस में रेस्ट्रिक्शन लागू होता है, लेकिन उसके भी कई तरीके हैं। आप एक दूसरी प्राइवेट लिमिटेड खोल सकते हो, उसमें आपके रिलेटिव्स वगैरह डायरेक्टर हो सकते हैं, आप मेजॉरिटी शेयर होल्डर हो सकते हैं उस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में, दो नॉट ए डायरेक्टर बट मेजॉरिटी शेयर होल्डर हो सकते हैं। हाँ शेयर होल्डर हो सकते हैं, देयर इज नो बार ऑन शेयर होल्डिंग। ओके, और दूसरा एक कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, आपको लगता है कि दूसरी सर्विसेज से ज्यादा बेनिफिट है, आप ऑडिट छोड़ दो ना। कई कंसल्टेंट, अगर मुझे ऑडिट में 1 लाख रुपया मिल रहा है, दूसरी सर्विसेज में 10 लाख की दे रहा हूं, तो माई फ्रेंड कैन बी एन ऑडिटर, आई कैन गिव टू सतीश जी, जगजीत जी, एंड दैट इज द गुड मास्टरमाइंड। आई कैन हैव अ ग्रुप ऑफ 2-3 प्रोफेशनल फर्म, वन फर्म, एंड दैट वे आई विल डू द सुपर स्पेशलाइजेशन आल्सो, राइट, दैट आल्सो कैन बी अ स्ट्रेटेजी। इसी से रिलेटेड एक प्रमोद लड्डा जी ने क्वेश्चन पूछा है, तो अलोंग विद माय नए मेंबर्स क्यों नहीं पूछ रहे हैं सतीश जी, नए मेंबर्स का भी आ रहा है सर, एक अच्छा सा क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है। प्रमोद जी का बताइए पहले। तो इज अ कंपनी सेक्रेटरी, उन्होंने कहा कि अलोंग विद माय कंपनी सेक्रेटरी प्रैक्टिस आई एंटर्ड इनटू इनसॉल्वेंसी इन प्रोफेशनल इनसॉल्वेंसी प्रोफेशनल प्रैक्टिस रिसेंटली आई डेवलप्ड नी वेबसाइट पोर्टल नेमली buysalesco.com where is doing sale and buy M&A of business brands licenses, getting questions sometimes from market whether it is allowed to do this buying and selling of business from institute. It seen that many times institute restricts everywhere for doing such business when we are into practice. Shall I surrender COP and concentrate on my passion? That's your own decision, I hope. So please answer sir. नहीं, इसके दो तरीके हैं, क्या तो आप buy sale private limited के नाम से करो जिसमें spouse and other persons can be the director and you can be advisor, or if you feel that is your passion you can do more. Jaise main kuch samay ke liye, I remember between 93 to 97 I had surrendered my certificate of practice and I was practicing as a management consultant. Jab main 97 mein western region ka chairman bana to मेरे जो साथीदार थे वो बोले यार तुम लार्जेस्ट रीजन के चेयरमैन हो और सीओपी नहीं है तुम्हारे पास, देन आई फेल्ट कि नहीं यार आई एम आल्सो लूजिंग द ऑडिट इनकम एंड आई टुक सीओपी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, सो आई हैड टेकन अ डिसीजन बिकॉज आई वाज प्रैक्टिसिंग फ्रॉम डे वन, आई वाज इन द इंडस्ट्रियल प्रैक्टिस। तो आप यू कैन डू अ कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस बिकॉज इफ यू कैन प्रोजेक्ट योरसेल्फ बेटर then you can give up COP
And there are ways you can do along with the COP. Okay. आपने आंसर कर दिए हैं बड़े सारे क्वेश्चन इसमें आए एक तो है कि प्लीज सजेस्ट साइट्स सम साइट्स फ्रॉम वेयर वी कैन डू डिफरेंट कोर्सेज व्हाइल फोकसिंग ऑन प्रैक्टिस और नया काम आता है जिसके बारे में हम कुछ जिसके बारे में हमें कुछ नहीं पता तो कैसे अप्रोच करें अगर हम रोज अपने आप को कहें कि हमें सब कुछ आता है हम इंटेलिजेंट हैं देन आवर कॉन्फिडेंस विल बी कन्वर्टेड इनटू ओवर कॉन्फिडेंस How to decide what we like, sir? इसको हम पार्ट पार्ट में क्योंकि मल्टीपल क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन तो है कि नए कोर्सेज कैसे करें गूगल में टाइप करो इंटरनल ऑडिट करना है तो इंस्टीट्यूट का कोर्स है क्या दूसरे इंस्टीट्यूट के कोर्स है क्या जैसे कई बार ICSI, CMA इनके कोर्स अदर देन मेंबर्स के लिए अवेलेबल होते हैं फिर वी स्किल में आजकल काफी कोर्सेज है ऑनलाइन एक जो पोर्टल है वी स्किल और काफी रीजनेबल है ये पोर्टल है मैं स्क्रीन शेयर करके बताना चाह रहा हूँ और आप आजकल तो गूगल में जैसा कोई सवाल है उसको अगर हम टाइप करते हैं ना So this is the portal which gives various certifications, accounting, big data, cloud computing, data science, foreign trade, hardware, management, retail, real estate. फिर इसी तरह से अगर समझो मुझे internal audit में specialist होना है तो there is a international body called IIA, the IIA और बहुत ही इनका चार पेपर है छोटे छोटे एंड वी कैन बी अ गुड इंटरनल ऑडिटर वी विल लर्न क्योंकि इट इज अ सेपरेट स्किल कोई भी कोर्स समझो मैं HR कोर्स करना चाहता हूँ तो डिप्लोमा ऑनलाइन इन HRM तो देन यू विल गेट वेरियस अभी 6 months कोर्स फ्रॉम MET ऑनलाइन डिप्लोमा ऑनलाइन स्टडीज एंड देन वी विल डू अ ड्यू डिलीजेंस कि कौन सा करना चाहिए कौन सा नहीं करना चाहिए और जैसे मैं कोर्सेज करता हूँ तो वो करता हूँ जो डिग्री के साथ में लगा सकता हूँ तो इट शुड बी फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी ऑफ द यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन then only we can put in our name okay aur iske sath mein aur kya sawal tha acha saying that I am expert in everything dekho maine iske liye wo slide dal rakhi thi ki the expert was beginner on to aapke upar hai ki aap kya kya kaam sikhna chahte ho जैसे एक दिन में तो सब चीजों के एक्सपर्ट नहीं बनेंगे और सब काम भी नहीं मिलेगा लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपके ऊपर है आप कॉन्फिडेंस को कम नहीं कर सकते जैसे मैंने ये स्लाइड बताई थी भगवत गीता वाली चैप्टर है मैन मस्ट इलेवेट हिमसेल्फ बाय हिज ओन माइंड यू कैन नॉट डिग्रेड योरसेल्फ नॉट डिग्रेड हिमसेल्फ यू कैन नॉट मेक योरसेल्फ द एनिमी ऑफ योरसेल्फ और क्या सवाल था एक्सलेंट प्रेजेंटेशन अच्छा दूसरा एक ये इससे रिलेटेड सवाल था समझो मुझे कोई काम आता है IPR का हाँ जी मुझे जीरो मालूम है IPR का लेकिन मैं IPR सीखना चाहता हूँ तो शुरू में आप क्या तो काम डेलीगेट कर दो या दूसरे व्यक्ति को बोल दे भाई मैंने किया नहीं है उस एक्सपर्ट को बोलोगे लेकिन मैं करना चाहता हूं मैं सीखना चाहता हूं आप 10 में से 2-4 ऐसे सिलेक्ट करोगे जो आपको सिखा सकते हैं उनकी फीस आप दे रहे हो फिर आप खुद पढ़ोगे और आजकल तो सब चीजों के जैसे मैंने IPR का नाम दिया
तो आईपी इंडिया वेबसाइट है, ऑनलाइन फाइलिंग होती है और फिर आप किताब पढ़ोगे और तो आपको सब पता चल जाएगा। ये दो सर्च पे चला गया, ipindia.nic.in। तो द रजिस्टर्ड जी आई टी, ये पेटेंट डिजाइन ट्रेडमार्क जी आई, ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जो कोर्सेज वगैरह करती है और इनके ट्रेनिंग प्रोग्राम्स है, तो हर चीज को आप सीख सकते हो। मुझे मेरा ऐसा मानना है कोई भी नया विषय सीखने के लिए 80 आवर्स से ज्यादा नहीं लगते। 80 आवर्स अपर लिमिट हो गई टू नो 60% ऑफ दैट सब्जेक्ट। फिर हम लोग अपने आप को मरते दम तक प्रैक्टिसिंग क्यों बोलते हैं, क्योंकि टिल लास्ट डे वी कीप ऑन लर्निंग। जब लास्ट ब्रेथ आ रही है, सांस आ रही है, तब भी हम सीख रहे हैं। अभी जैसे मैंने भगवान से प्रार्थना की है कि मेरी मृत्यु तो एग्जाम हॉल में ही होनी चाहिए, तो इट डिपेंड्स ऑन योर पैशन, इट डिपेंड्स ऑन योर लाइकिंग। सारे एक प्रश्न का सवाल आया कि नहीं सतीश जी इसका? हाँ जी, एक दो क्वेश्चंस और आए हुए हैं। प्लीज गाइड अबाउट टू स्टार्ट प्रैक्टिस इन गवर्नमेंट सब्सिडीज इन फाइनेंस फील्ड। वेरी गुड क्वेश्चन जितेंद्र कुमार, फर्स्ट क्वेश्चन है इनका। सब्सिडी में इतना काम है पूछो मत, और इतने कम स्पेशलिस्ट है, जैसे मैं वो बता रहा था ना मोनोपोली मार्केट, और तो आप टाइप करो सब्सिडीज, तो किसी भी विषय को मैं कैसे पढ़ता हूँ कि उस विषय का जन्म कब हुआ, उसका मीनिंग क्या है, कौन से देश में पहली बार आया। तो जब आप सब्सिडी पढ़ोगे तो देर इज अ WTO एग्रीमेंट ऑन सब्सिडीज एंड काउंटर मेलिंग मेजर्स, सब्सिडीज एंड काउंटर मेलिंग मेजर्स एक एग्रीमेंट WTO ने बनाया है कि सब्सिडीज कब हो सकता है, एंटी ड्यूटी स्टैम्प ड्यूटी कब लग सकती है। फिर एक हमारा वेबसाइट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का standupmitra.in, इसमें सारी जैसे देखो स्टैंडअप इंडिया स्कीम सब्सिडी स्कीम्स सारे चीजों की सब्सिडीज दी हुई है, और टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल की सब्सिडी, मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग, मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज, मिनिस्ट्री ऑफ MSME। तो आप केवल जानने की मुद्रा जितनी जो भी विषय, आप ऐसे विषय सुनो जैसे सब्सिडी है तो यहाँ पे सेंट्रल लेवल, फिर स्टेट लेवल, जैसे हमारे यहाँ 28 स्टेट है और 8 यूनियन टेरिटरीज है। अभी जैसे गुजरात ने अभी सब्सिडी अनाउंस की है 1 सितंबर से, तो उनका एक IC gujarat.gov.in, तो उनकी इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई है 7 अगस्त से, और गुजरात इंडस्ट्रियल पॉलिसी 40,000 करोड़ को 5 साल में खर्च करेंगे। तो कोई भी विषय को, मतलब हम रोज एक एक घंटा, 1 आवर, हाफ एन आवर, 2 आवर्स, डिपेंडिंग ऑन यू। और इसमें क्या है, फिर वो अंडर कटिंग वाले क्लाइंट छोड़ दीजिए कि चलो भगवान हमारी फीस कम हो, फीस कम होने वाली नहीं है। दूसरा मैंने क्या देखा है, मेरा एक कॉस्मोस में बहुत बड़ा विश्वास है, अगर मेरे पास नॉलेज है तो भगवान मेरे पास क्लाइंट भेजने और भेजने वाला ही है। सो इट इज ऑलवेज अ रीजनेबल नॉलेज फर्स्ट एंड नॉट द क्लाइंट। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन। और आपके अगर आंसर का पूरा, आपके क्वेश्चन का पूरा आंसर नहीं मिला होगा, आप मुझे ईमेल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, हम पूरा विषय एकदम डिटेल में पढ़ेंगे। थैंक्स सर। आनंद कुमार जी का बड़ा रेलेवेंट सा क्वेश्चन है, हाउ टू कीप आवर माइंड कूल इन दिस कोविड व्हेन ओल्ड फीस आर नॉट कमिंग
एंड फॉर फ्यूचर वी सी ए ड्रास्टिक रिडक्शन इन फीस फॉर ऑलमोस्ट ऑल द क्लाइंट्स. इसके लिए राजकुमार जी से पहले मैं ही आंसर करूंगा आनंद जी को. जो प्रैक्टिकल है, हम लोग क्या करते हैं, काम करते रहते हैं, फीस मांगते नहीं है. और मैंने अभी कोविड के जो लॉकडाउन में मैंने कम से कम अपने 8 क्लाइंट्स का पिछले 4-4, 5-5 साल 6-6 साल का जो पेंडिंग उनके साथ सेटलमेंट था वो उनको बुला बुला के जुलाई के महीने में सेटलमेंट किया. और किसी से 8 लाख रुपए लेने हैं, किसी से 5 लाख रुपए लेने हैं. और उन्होंने कटिंग की बात की जी कम कर दो. मैंने कहा जी आप छोड़ जाओ, इसे कम कॉस्ट में नहीं हो सकता. रादर फॉर 2021 यू एक्सपेक्ट अ ग्रेटर हायर फीस. और वो कंटिन्यू कर रहे हैं. तो ऐसा नहीं है, बाकी राजकुमार जी अच्छा बताएंगे. पहली बात तो आप ये कहना मन में सोच दो कि काम कम होगा. सेल्फ टॉक को पॉजिटिव करो. आप बोलो कि काम 100 गुना बढ़ेगा. अभी जैसे वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि 5% जीडीपी डाउन होगा. मैंने प्रेसिडेंट को ईमेल लिखा है. हम ऐसा सोचे कि नहीं 20% जीडीपी बढ़ेगा. तो आप सेल्फ टॉक पॉजिटिव करोगे कि आपका काम कम नहीं होगा. और जो पुराने क्लाइंट है तो सतीश जी ने तो हमारी गलती है, हमने फीस नहीं मांगी, काम करते रहे कि फीस हमारी कहाँ जाएगी. वो तो जैसे रिजर्व बैंक में रखी है, जब चाहो तब निकाल लो. एग्जैक्टली. तो आप आईबीसी में केस फाइल करो, वी आर ऑपरेशनल क्रेडिटर. उसको नोटिस दो, फॉर्म नंबर 3 में 10 दिन की नोटिस दो. आपकी फीस मैं बोलता हूँ आज की आज आ जाएगी. आप कल एक नोटिस दे दो, क्योंकि आपकी ये फीस जो है ना 24 मार्च के पहले बाकी होगी. तो 1 लाख रुपए से ज्यादा बाकी है तो आप आईबीसी में आज भी एप्लीकेशन कर सकते हो. उसके लिए पहले 10 दिन की नोटिस देनी पड़ती है अंडर सेक्शन 8 ऑफ द आईबीसी. वहां तक जाए भी नहीं मिल जाएगी सर, क्योंकि मिलनी शुरू हो गई है. नहीं नहीं, आप जिस दिन उसको ईमेल के 5 मिनट के अंदर फीस आ जाएगी. नहीं आएगी तो 10 दिन के बाद में आप आईबीसी में केस फाइल कर देना. हाँ जी. और मुझे देना, मैं फ्री में केस फाइल करूंगा. फीस आने के बाद में मुझे पैसे देना. राइट. सरुण सिंगला जी का क्वेश्चन है, डॉक्टर राजकुमार जी यू आर राइट, वी हैव टू हेल्प इंक्रीजिंग बिजनेस ऑफ एम्प्लॉयर. आवर सीए फ्रेंड्स आर नॉट अंडरस्टैंडिंग एंड रिजल्ट इज 5-7% CEO of BSC 500 companies are CA. What ICI do to sharpen brains of students' mind more business oriented? Very relevant question. हाँ, लेकिन मैं क्या कहता हूँ कि जैसे दूसरे क्या करते हैं, दूसरे में ICI भी दूसरा हो गया. मतलब मेरे हाथ में है, मतलब ICI started a YouTube channel for members, how to be CEO. जैसे अभी मैंने संजय अग्रवाल जी का एक सेशन मैंने सुना था. उन्होंने एक सेशन रखा था हाउ टू बी सीईओ, और एक एक्सपर्ट उसमें बात कर रहे थे. तो आईसीएआई अपना काम कर रही है. मतलब मैंने पहले सोचा था मैं आईसीएआई में वापस नहीं जाऊंगा. अभी मैं सोचता हूँ, जैसे मैंने ये सारे अद्वैत वेदांत वगैरह पढ़े कि जीवन का लक्ष्य होना चाहिए, तो खुद के मेंबर को खुद अपनी नॉलेज बढ़ानी है. आईसीए इज लाइक यूनिवर्सिटी. एक्चुअली अगर हम रियल में बोले तो आईसीए का काम है, आईसीएआई का काम है टू रेगुलेट द मेंबर एंड नॉट टू डू द कैपेसिटी बिल्डिंग. दिस इज नॉट द जॉब अंडर द चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट 1949. अगर हम वैसा सोचना शुरू कर देंगे ना, तो हम या जो मेंबर सीएफओ ही है, सीईओ नहीं बन रहे हैं, तो वो उनकी कमी के कारण नहीं बन रहे हैं. उसमें हम कुछ नहीं, जैसे वी कैन टेक हॉर्स टू द वॉटर बट वी कैन नॉट फोर्स हॉर्स टू ड्रिंक द वॉटर. राइट सर, राइटली सेड. 2-3 अदर. सो माई अप्लॉड टू अदुकिया जी फॉर हिज वंडरफुल डिसीजन. The juniors, newcomers, and all the seniors need such disclosure discourse throughout the year. See, everybody need such discourse throughout the year. This removes the cobwebs of the minds and re-energize all of us. Thank you, Aduke ji. Sanjeev Kapoor ji ne kaha. Then Suresh Bhandari ji keh rahe hain,
Sir, you are excellent and giving practical solution, really great. We are lucky that sir is speaking from the core of his heart, shows the effect of cosmos power. Regards, Suresh Bhandari. Suresh ji, aap mujhe WhatsApp kijiyega. Mujhe aapse sikhna hai how to be active at the age of 75. Vidya Khanna ne ek bada question pucha hai, chalo main padhi deta hu. Clients free mein consultancy le jate hain एंड हमसे पूछते कि कितने साल से प्रैक्टिस कर रहे हो, तो उसके लिए मैं अभी जो राजकुमार जी ने कहा, सूर्य उठते ही सबसे पहले बोलो कि हम जो है बिग फोर बनने वाले हैं, बिग फोर हैं, और अगर फोन पे भी कंसल्टेंसी लेता है उसका शाम को बिल रेज कर देंगे. प्लीज सर राजकुमार जी आंसर दें. नहीं, एक तो क्या है विद्या जी, कॉस्मोस का ऐसा प्रिंसिपल है कि वो क्लाइंट हमें फीस देगा ही देगा. हम चाह रहे हैं कि वो इमिडिएटली फीस दे. अगर हमें पता है कि वो क्लाइंट, तो हमें थोड़ी जानकारी देनी चाहिए और हमें डिसीजन लेना चाहिए कि उसको जानकारी देनी है कि नहीं देनी है. पहले ही बोल देना है कि हम फीस लेते हैं. जैसे मेरे पास कंसल्टेंसी टाइप के काफी प्रोस्पेक्टिव कस्टमर्स आते हैं, तो उनको एडवांस में बोलता हूँ कि आप फीस जमा करो मेरे अकाउंट में, फिर मैं आपको कंसल्टेंसी दूंगा. प्रिलिमिनरी कंसल्टेंसी टू रेज द कॉन्फिडेंस ऑफ द क्लाइंट, वी मस्ट बी प्रिपेयर टू गिव. अदरवाइज वो क्लाइंट को कॉन्फिडेंस नहीं आता है. राइट. और विद्या पूछ रही है न्यू क्लाइंट से भी बोल दें ये सब चीजें. 100% उसको जाना है जाओ, नहीं आना है मत आओ, उसके बदले और कोई आएगा. और ये क्या है, जैसे हमें एक्सपीरियंस होते जाता है, हम जैसे बोलते हैं क्लाइंट को कि माथा टेक के टीका लगाते हैं, वैसे ही हम फीस क्या होता है, जिसकी ज्यादा कैपेसिटी टू पे होती है ज्यादा फीस लेते हैं, कम कैपेसिटी होती है तो कम फीस लेते हैं. तो हमें अपना एक्सपीरियंस सिखाते रहता है हमें किससे क्या बात करनी है. राइट. एक क्वेश्चन रिशु क्वात्रा का है. आपने कहा कि नए मेंबर्स को भी क्वेश्चन जरूर क्वेश्चन आ रहे हैं. इज इट एडवाइजेबल टू स्टार्ट ए करियर इन एफएफडी व्हेन माय नॉर्मल प्रैक्टिस इज फाइन. When I start FAFD, it might hamper normal business. In, I am recently doing FAFD, ICAI, वो course कर रहे हैं रिशु क्वात्रा जी, और वो पूछ रहे हैं कि भी क्या normal practice चलने के साथ साथ करें FAFD, normal business को hamper तो नहीं करेगा. देखो, पहली बात तो ऐसी है कि समझो मुझे शादी करने का मैंने सोचा है और लड़की देखना शुरू कर दिया है, फिर मैं सोचता हूँ शादी नहीं करनी चाहिए, अकेला ही रहना चाहिए, डिवोर्स हो जाएगा नहीं तो. हाँ, आपने एफएफडी कोर्स शुरू कर दिया है. और दूसरी चीज, आप ये जो सेल्फ टॉक कर रहे हो ना कि आपकी प्रैक्टिस कम हो जाएगी, आप एकदम गलत सेल्फ टॉक कर रहे हो. आपकी प्रैक्टिस, व्हाट इज एफएफडी, एफएफडी इज लाइक इन्वेस्टिगेशन. जैसे अभी सुशांत सिंह और रिया चक्रवर्ती का जो केस चल रहा है, वो एनसीबी में चला गया नार्कोटिक्स. तो जैसे मेरी पत्नी से मैं काफी सवाल करता हूँ, तो वो बोलती है यार मेरे सहेलियों के पति तो नहीं करते हैं. तो मैं उनको बोलता हूँ यार देखो, मैंने सीए किया है, हमारे वहां एक टेक्निक सिखाते हैं प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म, यानी सीए को हमेशा इंक्वायरिंग एटीट्यूड रखना चाहिए कि भाई शास्त्री नगर स्टडी सर्कल में जा रहे हो तो क्या मेंबर्स हैं, कौन कन्वीनर है. तो हमारे ब्लड में है इंक्वायरिंग एटीट्यूड. एफएफडी विल मेक अस स्ट्रॉन्गर इंक्वायरिंग एटीट्यूड. मतलब हमारे क्लाइंट को इतना फायदा होगा, उसको रेगुलर क्लाइंट को, बिकॉज यू विल डू एफएफडी. हम लोगों ने मेरो की फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन, नो इट इंक्लूड्स फ्रॉड प्रिवेंशन, कि फ्रॉड को कैसे प्रिवेंट करें, हमारे इंटरनल कंट्रोल को और स्ट्रॉन्ग कैसे करें. जो ACFE, जो एसोसिएशन ऑफ सर्टिफाइड फ्रॉड एग्जामिनर है, उनकी हर साल एक रिपोर्ट आती है, दो साल में एक बार. वो कहते हैं कि हमारे जो व्यापार है उसका 5% इज गोइंग इन फ्रॉड विदाउट वी नोइंग कि देयर इज अ फ्रॉड. यानी हमारे सीए की ऑफिस में भी वो होता होगा. Right. तो एवरीबडी शुड डू एफएफडी. मैं प्रैक्टिस करूं या नहीं करूं, नॉलेज कभी वेस्ट नहीं जाती. राइट.
सुरेश भंडारी जी हमारी तारीफ कर रहे हैं, शास्त्री नगर स्टडी सर्कल इज वेरी इनोवेटिव. थैंक यू सुरेश जी. नो मोर क्वेश्चन सर एज ऑफ नाउ. तो ठीक है, मेरे ख्याल से समय भी हो गया है. समय भी हो गया, 6:15. एंड दो तीन बातें जो मैंने नोट किए हैं साथ साथ आपसे सुनते सुनते. मैंने पीपीटी पहले ही शेयर कर दिया था. राइट सर, वो मैं भेज दूंगा सभी मेंबर्स को सर. नहीं मैंने और स्टडी सर्कल के व्हाट्सएप ग्रुप में भी डाला है. हाँ जी सर. तो एक मुझे मैंने लिखा बहुत कुछ है साथ साथ. ट्रायल बैलेंस एनालिसिस आपने बोला टीबीए, थॉट 100% बिलीव एंड एक्शन. सो विदाउट एक्शन नथिंग कैन हैपन. सो एक्शन इज अल्टीमेट, विदाउट व्हिच नो वन कैन अचीव. देन पीडीपी आपने बोला, पीडीपी प्लानिंग डिसीजन एंड persistence. So without planning, so we normally keep on doing things without planning. और वो तेरा तेरा चीज को साथ में याद रखो. डी फाकी, वो तो दिल्ली फेंकने वाली जो है. हाँ, डी फाकी, पीडीपी, एमईएम, मैडम का एमईएम, बीएस. एक बार लिखता हूँ, उसे दोबारा बताएं. डी फाकी, पीडीपी, एमईएम, एमईएम, मैडम एम ई एम, मास्टर माइंड, एंथुजियाज्म, सबकॉन्शियस माइंड, ओके, माइंड सबकॉन्शियस, और बैलेंस इट, ओके, ब्रेन एंड सिक्स्थ सेंस, राइट. वैसे ही एक स्टीफन कोवी की किताब है, बहुत ही बढ़िया किताब है, 7 Habits of Highly Effective People. उसने दो किताबें लिखी है, दूसरी किताब नहीं, दो से ज्यादा लिखी है. दूसरी है 7 Habits of Highly Effective Families. तो मैंने उसका एक्रोनिम बनाया है, प्राइवेट इक्विटी, पीई, वर्क फॉर यूनाइटेड स्टेट्स ग्रोथ. तो पहली हैबिट है प्रोएक्टिव, पी. दूसरी हैबिट है कीप एंड इन माइंड. तीसरी हैबिट है विन विन. चौथी हैबिट है फर्स्ट अंडरस्टैंड द अदर साइड देन बी अंडरस्टूड. नेक्स्ट है सिनर्जाइज एंड शार्पन द सॉ. मतलब यह भी व्यक्तिगत ग्रोथ के लिए बहुत जरूरी है. यस सर. सो कुछ और एप्रिसिएशन आ रही है. एक्सीलेंट प्रेजेंटेशन सर. सौरभ बंसल इज सेइंग ग्रेट सर, वेरी वेरी गुड एडवाइसेस इन अ वेरी सिंपल मैनर. सुरेश भंडारी जी सिंह, हरि उप्रियानी, वेरी वंडरफुल एंड प्रैक्टिकल मोटिवेशनल एंड फोकस टॉक. विद्या खन्ना, थैंक्स सर अ लॉट. सो इट वॉज रियली रियली वंडरफुल डेलिब्रेशन बाई सी ए डॉक्टर एडवोकेट राजकुमार अधुकिया जी. आई एम यूजिंग नाउ एडवोकेट. इट्स रियली यू नो वी आर ओब्लाइज्ड टू हैव यू हियर. In the so many things, at least personally myself has reminded of so many things, having done so many courses, like you said, Landmark Forum. I've done Landmark Forum till leadership course, ILP. Achha. Right. मैंने बीच में छोड़ा ILP. Okay. So then I've done Law of Attraction also. I've done so many other courses. NLP, Neuro Linguistic Programming. NLP, I never did. But I intended to. So I'm not saying I intend to. I intended to at that time doing NLP, but somehow I skipped. So having done so many courses, there were so many things which you said actually rebrushed me for while you spoke. So thank you very much. And I'm sure all of us, all our members present here, and yes, this will go to YouTube and recordings will be shared. So those who will listen after this on YouTube also will gain a lot from your presentation, and definitely, as you said, will definitely make you partner in our endeavors, in our future projects or the projects which we start from now. So thank you very much. It's really, it's indeed an wonderful session, and you having with us, thank you very much.
Jagjit, if you want to say anything. Yeah, sir, it's again a great pleasure for us, sir, being you are the part of this webinar. So thank you for coming. Thank you for I'm joining. The part of the study circle. I'm a member. Yes sir now you're the member, sir. Always you're welcome, sir, anytime, sir. So thank you for joining. One thing I would like to share. So the day Rajkumarji spoke to me, he wanted to become a member. I never replied. Venga from Mumbai, how and why he want to be a member. And as our messages go with now bank details, so all of a sudden one message came. So Rajkumar ji ka, that 2,500 today have transferred to your study circle account. And I'm so, rather shocked, I would say, to have that 2,500 message. So I immediately said, sir, you need not to deposit 2,500. Please give me your bank details back. And I refunded this. So it's an honor to have you with us, sir. Fees does not matter. And thank you very much. And thanks all the participants for joining here. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye, sir. Thank you. Thank you to all friends. Thank you, everyone.